हैं, तो इसमें इनमें इन प्रोग्राम्स में डॉक्टर रुचिर गुप्ता जी जो नेशनल को कन्वीनर है, पहले आईआईटी बीएचयू में थे और अब नेशनल को कन्वीनर पूरे साल रहेंगे प्रोग्राम में, वो हमारे साथ हैं। विज्ञान भारती का जो बेसिक मोटो है वो विज्ञान को प्रमोट करना है अक्रॉस द डिफरेंट डोमेन्स, अक्रॉस द इकोनॉमिकल बैकग्राउंड्स, इकोनॉमिक द सोशल बैकग्राउंड्स, अक्रॉस द हर्डल्स ऑफ बैरियर्स ऑफ लिटरेसी। देर आर सम लिटरेट और इलिटरेट पर्सन बट ऑल आर एबल टू नो अबाउट साइंस और कंट्रीब्यूट अबाउट साइंस। तो हमें एक जो एक जुलाहा है उसके लिए भी साइंस है, एक किसान के लिए भी साइंस है, तो उस सारी साइंस को हमने पॉपुलराइज करना है, स्कूल में भी पॉपुलराइज करना है। और कोरोना के आने के बाद एक पूरे देश में एक आम इंटरेस्ट बढ़ा है। मुझे लगता है एक रिक्शे वाला भी ये जानता है कोरोना का एक मौलिक ऐसा मॉलिक्यूल होता है जो मल्टीप्लाई करता है, तो एक क्रोस्टी बढ़ी है और आने वाले टाइम में शायद ये क्रोस्टी और बढ़ती जाएगी। तो उसी को विज्ञान परिषद पंचनज पंजाब में पढ़ा रहा है और आप सबसे भी यही निवेदन है कि आप सब हमारे साथ जुड़िए। तो अब मैं डॉक्टर बिंदिया अरोड़ा जी को कहूंगा कि वो हमारे गेस्ट का इनफॉर्मली इंट्रोडक्शन करवाए। थैंक यू। थैंक यू विवेक जी। मैं बहुत कम समय लूंगी क्योंकि हम ऑलरेडी शॉर्ट ऑफ टाइम है, बट इट गिव्स मी इमेंस प्लेजर टू इंट्रोड्यूस आवर गेस्ट ऑफ ऑनर एंड चीफ गेस्ट मिस्टर धर्मवीर एंड डॉक्टर के आर धर्मवीर टुडे, हुम वी पॉपुलरली एड्रेस एज द कपल हु हैज डेडिकेटेड देमसेल्फ फॉर साइंस प्रमोशन। दे रन अ सोसाइटी कॉल्ड सोसाइटी फॉर प्रमोशन ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी इन इंडिया, विच एम्स टू जनरेट इंटरेस्ट इन साइंस अमंग पीपल स्पेशली स्टूडेंट्स विद इट्स प्रोग्राम। So, to briefly introduce Mr. Dharamveer, he is IAS retired and he was former Chief Secretary Haryana in Haryana. He is at present President at SPSTI. He did his bachelor's from in physics from IIT Kharagpur and master's from IIT Kanpur, and he earned his MBA degree from University of Leeds in UK. And then he joined IAS in 1973. After doing some amount of physics, so that's some interesting story which we would like to hear sometime with from sir. After retiring as chief secretary, he was appointed as state election commissioner of Haryana, and after his services to the government of Haryana, he has dedicated his life for the promotion of science and technology, especially in this part of India. Dr. Kya Dharamveer, she is a retired professor from Department of Physics, Punjab University, and she was my teacher during my stay at PU, also my hostel warden. She is an IIT Kanpur alumna, postdoctoral fellow from Imperial College of Science and Technology in London, and her PhD and doctoral thesis on mixed valence systems, it was considered as a pioneering study that still is quoted with a number of citations. At present, she is General Secretary of SPSTI. It is my pleasure to introduce our guest, Dr. Ruchir Gupta, who is co-convener Azadi Ka Amrit Mahotsav. Dr. Gupta is Dean at Jawaharlal Nehru University, and he is also professor at the School of Engineering. He is a PhD from IIT Kanpur, and his areas of interest include networks and game theory. He is a fellow of Institution of Engineers and a senior member at IEEE. Our judge and guest, Professor R.C. Singh, he is an honorary professor at the Department of Physics, Guru Nanak Dev University. And before retiring, he has served as the head of the department. He's a graduate of PNDU and did his postdoctoral studies from Simon Fraser University, Canada, before joining Department of Physics. He's a well-known researcher in the field of sensors and material sciences with over 100 publications, and he has guided over 15 students. Professor Singh is actively involved in promoting science, especially in Punjab, and is closely associated with Science Rocks. So he's one of our advisory committee member for the Science Club. And he's very vocal about teaching sciences in native languages. Our guest, Dr. Adarsh Pal Vik, he's director, Department of Botanical and Environmental Sciences, GNDU. And he has been recently nominated as chairman of the Punjab Pollution Control Board.
He has been in forefront of the university's sustainable development goals, which have made very remarkable achievements. And he's a president at Vigyan Parishad Panchnath. Our special guest, Dr. Rakesh Artha, he is principal scientist at PAU, and he is a PhD from PAU itself. His field of specialization is agriculture. He's also interested in micro-irrigation, protected cultivation, use of non-conventional energy resources in irrigation water management. And he was invited to present his research on drip irrigation at Bangkok, Thailand. He also got excellent display award in 9th International Horti Expo and 3rd Indian Potato Expo held at Chandigarh in February 2014. So I'm really honored to have such a vibrant and experienced guests amongst us today. And without any further ado, I would like to ask Dr. Vivek to kindly proceed. Thank you, Vindhya ma'am. Now I request Dr. Adarsh Parbiji to tell about this program and the Amrit Mahotsav. Dr. Adarsh Parbiji. Thank you, ji. Good morning to one and all. Our respected guests, the couple who is promoting science in India and especially in Punjab, there are very less persons who, after doing their regular job and devote their time for society, and not there are so many other issues in society, but especially that science, the promotion of science is one of the unattended kind of field always. So thanks to them, thanks to all the other guests, Ruchir ji from the JNU, Vigyan Bharati, who is instrumental in organizing these kind of events in whole of the country. The organizers, especially Bindia, Dr. Vivek, Dr. Bindia, and all the young persons involved in Vigyan Parishad Panchnath and Sai Rocks Club, with whom we are able to organize this kind of program, and all the participants, Dr. Ravi Chand, my colleague in GNDU, who has given always a supportive hand for making these clubs or these kind of scientific organization with their full time and support. So, not taking much time of you, because this today we are here to listen the young ones. Jo bache, main lagda bhi assi Punjab ch baithe hain, assi pehle bhi kai vari gal kiti hai, sirf Ruchir ji nu chhad ke baki bade aaram naal samajh sakde hain. Taan eh achha rahega bhi assi jehdi apni vigyan di gal baat hai, oh bhi apni mother tongue ch ya matr bhasha ch kariye. आवाज ठीक है जी मेरी, कोई दिक्कत तो नहीं? क्योंकि ठीक है सर, ठीक है जी. हां, कंप्यूटर जो थोड़ी दिक्कत हो रही थी ऑडियो दी, मैं मोबाइल तो गल कर रहा हूं. और जड़ी सब तो इंपॉर्टेंट गल जड़ी मैं करना चाहना है, क्योंकि विज्ञान बहुत बड़ा विषय है, वो असी अपने कैरियर दे नाल, अपनी संस्थावां दे नाल जुड़ के अपने जीवन वास्ते ते विज्ञान कर ही रहे हैं, या अपने प्रोफेशन वास्ते ते विज्ञान अडॉप्ट कर ही लिया, पर क्या मेरे विज्ञान नाल मेरा ही भला हो रहा है कि समाज का भी कुछ भला हो रहा है, और समाज तो भी निकल के क्या जड़ा भारत का प्राचीन विज्ञान सी उन्नू भी कदी असी अपने नाल जोड़िया, क्या असी अपने मन च यही बना के बैठ गए हैं भी भारत दे वर्ष दे विच ते कुछ है ही नहीं सी, ये विज्ञान जड़ा अंग्रेजा तो वेस्टर्न कंट्रीज तो जिहड़े वड्डे वड्डे नां ने उन्हां दी कंट्रीब्यूशन नो डाउट एग्जिस्ट करदी है, बट ये सोचना भी नहीं भारत दी कंट्रीब्यूशन ही कोई नहीं सी, तां वह बहुत वड्डियां गल्लां ने मैनूं लगदा. पर अज सिर्फ हर वारी उस गल नूं याद जरूर करना भी जिहड़ा मैनूं ते लगदा जिहड़ी प्रकृति दा ओरिजन है, जिहड़ा विज्ञान दा ओरिजन है, जिहड़ा शिक्षा दा ओरिजन है, भारत तों ही होया. चाहे वेदां दी गल कर लईए, चाहे तक्षशिला नालंदा दी गल कर लईए, चाहे इस तरह के ऋषि मुनिया की गल कर लिए जिन्होंने विज्ञानिक तरीके दसे, विज्ञानिक सोच पूरे
ब्रह्मांड च मैं कहना पेश की और ओदा ए पक्ष पेश किया भी विज्ञान का अर्थ है संसार नू अगे वधाना उदे अंदर असी तरक्की ते करनी करनी है पर ओह जी तरक्की नहीं करनी जिहड़ा विज्ञान विनाशकारक ना बन जाए क्योंकि तुसी समय देखोगे तो कई ने जिन्हों कहते ने भी विज्ञान नू एक माध्यम बना लिया परसनल अचीवमेंट का भी मेरे नाँ ते मैं खोज लभी जिहड़ियां पुराने ऋषि मुनिया ने खोजा लभियां सी वह समाज वास्ते लभियां सी उन्होंने कभी उन्होंने पेटेंट नहीं कराया कभी यह नहीं कहा भी फलाने ऋषि ने यह गल कर ली तो हुण इहनू कोई वरत नहीं सकता सो यह सारिया गलों का ध्यान रखते हो हमेशा जिसका कि विज्ञान परिषद पंचनद और विज्ञान भारती जिहड़ी संस्था शुरू हुई है और जिहड़ी साइंस टैक्नोलॉजी इनोवेशन प्रोग्राम जिहड़ा STIP साडे पंजाब च परपज इह है और जिवें विवेक जी कह रहे थे डॉक्टर बिंदिया भी दस रहे थे भी असी विज्ञान नू अपने स्कूलों कॉलेजों इंस्टीट्यूशन तो या डिग्रिया तो बाहर भी कढ़ना है और पहले रहा भारत दे विच पहले विज्ञानिक सोच नू कहा जाता सी तो विज्ञान मैं PhD कर ली है मैं MSc की है या मैं नैट पास किया ता ही विज्ञानिक है कोई सोशल साइंस पढ़ रहा है कोई संस्कृत पढ़ रहा है कोई लैंग्वेजेस पढ़ रहा है वह भी विज्ञानिक है क्यों क्योंकि दी सोच विज्ञानिक या कोई काम कार यहो जिहा कर रहा है वो अपने खेतों च कोई इनोवेशन लिया रहा है कोई अपने काम कार च लिया रहा है वह विज्ञानिक सो ये गल्लां नू मुख रखते हुए असी अपने काम च जुड़े हैं और इस विज्ञान नू असी बन के नहीं रखना समाज वास्ते सोसाइटी वास्ते और जिहड़ियां विज्ञानिक गल्लां ने उहदा लाभ सब नू मिले और विज्ञान सब दा विषय बने और अज जिवें गल कर रही करोना दी वातावरण क्योंकि जिहड़ा मेरा विषय है वह मैनू तो कई बार लगता विज्ञान और वातावरण एक दूजे नू खराब करन लग पए जां टैक्नोलॉजी और इकोनॉमिक्स अगे आ गया हालांकि सब दा अपना महत्व है ये नहीं असीं कहन लगे बट क्या एहो जिहा विज्ञान कर लिए जिहड़ा वातावरण ही खत्म हो जाए हवा ही नहीं रहेगी पानी नहीं रहेगा सॉयल नहीं रहेगा अनाज नहीं रहेगा फर्टिलिटी नहीं रहेगी तो वह विज्ञान किस काम आए तो इस गल्लां नू ध्यान च रखते हुए असी लगे हैं और सारे लोग लगे ने और बच्चों ने भी मैं लगता अज बड़े अच्छे अच्छे विचार उन्होंने सुनने को मिलने वाले है क्योंकि जनरेशन की गैप का मतलब अगली जनरेशन की दसना चाहनी है मैं तो सगो कई बार वातावरण के गल के गल जोड़ता हूं हो सकता है तुम वातावरण को आप ठीक ना करो पर आने वाली जनरेशन जो तुहाडे बच्चे है वह तुहानू रोकणगे कि तुसी हवा पानी धरती किसी नू गंदा नहीं कर सकते तुसी कोई अपना कारोबार अपना व्यक्तिगत सिस्टम या अपना घर बना रहे हो इस तरह का बनाना जिहदे नाल वातावरण की शुद्धता से कोई असर ना पवे तो अज उन्होंने सुनांगे जिहड़ी लास्ट गल मैं करना चाहना जिहड़ा अज का विषय है ये भी देखो ये विज्ञान भारती ने लभ्या क्या कभी किसी ने सोचा सी भी विज्ञानिकां दा भी कोई कंट्रीब्यूशन फ्रीडम फाइट स्ट्रगल च होएगा असी बचपन तो पढ़ते रहे भगत सिंह चंद्र शेखर आजाद करतार सिंह सराबा जल्लियांवाला बाग दा साका महात्मा गांधी जवाहरलाल नहरू सब ने अलग अलग मार्गां तो आजादी की प्राप्ति वास्ते संघर्ष किया जे पुराना चलिए तो 1000 साल तो जदों दे मुगल और बाकी लोग आए संघर्ष किया एक विषय रह गया सी किहड़ा विषय रह गया सी भी उस समय के विज्ञानिकां ने भी आजादी की संघर्ष वास्ते या भारत नू उपर ले जाण वास्ते हमेशा कंट्रीब्यूट किया और या उहदा दूसरा पक्ष है भी जिहड़े साडे ते कब्जा करन आए सी उन्होंने साडे विज्ञान नू दबाया और विज्ञानिकां दी जिहड़ी उपलब्धि जिहड़ी प्राचीन भारत तों जिहदी मैं गल पहले कीती है चलदी आ रही सी उहनू एक्सपोज नहीं होण दित्ता या इस तरह कहीए भी साडा कल्चर साडा इतिहास साडा विज्ञान उन्होंने दबा के रख्या क्योंकि देखिया भी उन्होंने देखिया भी फिजिकली तां इहनां दे कब्जा कर लिया सी पर यह इन्नी रिच कल्चर है इन्नी ज्ञान विज्ञान इन्होंने को उन्होंने साड़िया यूनिवर्सिटियां साड़ दित्तियां और अगे आके साडा इतिहास बदल दिता और विज्ञानिक JC बोस चंद्रशेखर CV रमन और यहोजे लोग उस समय भी रहे ने उन्होंने ता भी उस संघर्ष के विच भी अपना विज्ञान खत्म नहीं होने दिता सो बड़िया कहानियां ने इस पिछे विज्ञान भारती के कई प्रोग्राम इस विषय से ही चलते रहते हैं भी भारत का विज्ञान हमेशा प्राचीन है और उन्हें संसार को हमेशा कुछ दिता है और हालांकि हो सकता है सिलेबस दे विच ना पढ़ाया जाता हो पर असी उसनू अपने प्रतिष्ठित मन के और ये भी नहीं साड़ी कोई लड़ाई नहीं है भी बाकियों का विज्ञान गलत है
विज्ञान हर एक का अच्छा है, पर विज्ञान एक विषय है जिहड़ा क्रॉस बाउंड्रीज होना चाहिए। विज्ञान ये नहीं हो सकता जी भारत का विज्ञान कुछ कह रहा, यूएसए का विज्ञान कुछ कह रहा। असी जिसे करोना जो रस्ता लभना से सब इकट्ठा लभना पैना, और उस समय भी तुम देखिए भारत दी जिहड़ियां वी तुलसी वरतो जी जिहड़ियां आयुर्वेदिक मेडिसन है उहदे नाल ही इम्यूनिटी वधनी है, और इम्यूनिटी ते आके गल आ गई। सो यह सारी गल्लां उस नाल जुड़दियां है, उस मिशन नाल जुड़दे होए। और जिहड़ी मैं अज विशेष तौर पर यह गल भी विज्ञान भारती नूं लभी भी जिहड़े उस समय के विज्ञानिक सी किस तरह अंग्रेजा वालों या जिहड़े साडे ते जिन्होंने राज कीता उन्होंने कोल दबाए गए सी, और विज्ञानिका ने भारत की आजादी में हिस्सा पाया। मैं लगता अज के बच्चे वो चीज़ा लभ के लियाए होंगे और सानू होर ज्यादा पता लगे। और इनिया एसोसीएशन द कल्टीवेशन ऑफ साइंस सोसाइटी जो बनाई गई, और जड़ा मतलब कई कहानियां ने भी जड़ा फस्ट एरोप्लेन राइट ब्रदर्स ने नहीं, वो जड़ा एक वैज्ञानिक सी उहदे अंदर केलकर उन्होंने उड़ाया सी चौपाटी के अंदर। सो कई कहानियां निकल कहानियां की सच निकल के आया। जेसी बोस की लाल किताब वो लैके चले गए तो उन्होंने नोबल ले लिया। सो यदा मतलब साढ़े विज्ञानिका का प्रतिष्ठा नाल मन नहीं सी, उन्होंने सोसाइटी वास्ते मन सी, उन्होंने सैलरीज घट मिलदी नहीं है जिहड़े अंग्रेजा के कॉलेज रहे। सो यह सारिया गल्लां, और उन्होंने अपने तरीके नाल विज्ञानिक तरीके नाल भारत की आजादी में हिस्सा पाया। और अज असीं 75 साल आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, और असी विज्ञान दीवां संस्थावां होण कारण असी ये पक्ष नूं समाज दे अगे लियाण वास्ते ये प्रोग्राम किया। तो मैनूं बड़ी खुशी है भी पंजाब ने लीड लिती, और जिहड़े साडे यंग साइंटिस्ट ने डॉक्टर बिंदिया डॉक्टर विवेक और होर पूरी टीम शारदा जी ने और चौहान जी ने सीनियर लोग सारे साडी इक टीम है, और जिहड़े यंग स्टूडेंट्स ने उन्होंने भी इहदे हिस्सा पाया। और ये सोच नूं असी ठीक अगे प्रस्थापित कर सकांगे, और 75 साल के अंदर असी यही कोशिश करांगे भी विज्ञान जिहड़ा वो समाज के वास्ते सहायक किवें होया, और जिहड़ा साडा प्राचीन विज्ञान है उन्हूं समझदे होए और पूरी ब्रह्मांड की सुरक्षा वास्ते और उहदी तरक्की वास्ते और उहदे वातावरण की सुरक्षा वास्ते इहदा किवें उपयोग हो सकता है, और इहो जिहे छुपे हुए विज्ञानिक जिन्हां ने भारत की आजादी वास्ते किहड़े किहड़े उपराले कीते, या इहो जिहियां विज्ञानिक सोसाइटियां पीसी राय की गल आती उन्होंने हिंदू कमिस्ट्री लिखी। सो ये सारिया गल्लां समाज के सामने एक अच्छे रूप दे विच असी रखियां जाण तां उह इह प्रोग्राम असी मिथिया। तो मेरी सब नूं शुभकामनावां ने, और मैं इस प्रोग्राम का हिस्सा हाँ, मैनूं इस गल की खुशी है, और असी अगले कार्यक्रम के इस शुरुआती कार्यक्रम के मतलब जुड़ के और पूरे साल एक अच्छे विषय नाल इस प्रोग्राम नूं पूरे पंजाब दे विच साडी जिम्मेवारी है, और भारत वर्ष दे विच अलग अलग स्टेटां दे प्रोग्राम हो रहा है, और असी पंजाब च एक अपने आप च की कहिंदे प्रण करिए भी असी होर अच्छे तरीके नाल फिजिकली या इस तरह के प्रोग्राम या होर इनोवेटिव आइडिया लैके इस। और मैं तो मानना भी पंजाब वो धरती है जिहदे अंदर सारे हमलावर इत्थों ही बड़े, और इत्थे दे संघर्ष दे नाते इत्थों दे विज्ञानिकां दे रुचि राम सानी दी गल आ सकदी है, सानी की गल अपना उन्होंने पुत्रां की गल आ सकती है। सो वह लभ के समाज दे अगे रखिए, और असी भी उहदा अध्ययन करिए, और ताकि एक अच्छी पिक्चर इस गल की निकल के आ सकी। सो मेरी सब नूं बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुभकामना, थैंक यू। थैंक यू सर, तुसीं बहुत वधिया तरीके दे नाल जो अज दे प्रोग्राम दा मोटिव है वह सारिआं नूं दस्सिआ। हुण मैं इनवाइट करांगा चीफ गेस्ट श्री धर्मवीर जी कि आज दे प्रोग्राम में कुछ शब्द अपने वालों कह मेरे वालों बहुत ही सत्कार योग श्री धर्मवीर जी। नमस्कार, आप सबको इंडिपेंडेंस डे के पहले दिन बहुत बहुत बधाई देता हूँ। तो संध्या पर चर्चा हो रही है कि ये देश में आज़ादी किस तरह से आई, क्या हम लोगों ने फेस किया और किस तरह से हम लोगों ने एजुकेशन सिस्टम को बनाया जिसकी वजह से आज पूरे देश में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में इंडिया के साइंटिस्ट और इंजीनियर्स की डिमांड है, उनकी इज्जत की जाती है। तो पिछले कई सालों में देश में बहुत तरक्की हुई है, एक तरह का कॉन्फिडेंस आया है,
और कॉन्फिडेंस टू फेस द डिफिकल्ट टाइम्स. द कैरेक्टर ऑफ ए पर्सन इज जज बाय द वे और द वे ही फेसेस द क्राइसिस. And we have faced so many crises in the past. We have learned, we should be learning more. 47 gave us pride in the world because of non-violent way that we adopted. We got the independence. Subsequently, we built industries, education system, of which we can take pride of, developed cities, and the constitution was effective, as you know, on 26 January 1950, it came into existence, but we had started following it earlier. I would like to mention that the constitution describes fundamental duties of citizens. While we talk of rights of the citizen, but I would like to explain the duties of citizens. Rarely this article is ever referred in the textbooks of our country, whereas it should be. The Article 51 says that every citizen shall abide by the Constitution and respects its ideals and institutions, the national flag, national anthem, to cherish and follow the noble ideals which inspired our national struggle for freedom, to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India, to defend the country and render national service whenever called upon to do so, to promote harmony and the spirit of common brotherhood among us all the people of India, transcending religious, linguistic and religion or sectional diversities, to renounce practices derogatory to the dignity of women, to promote harmony, to value and preserve the rich heritage of our composite culture, to protect and improve the natural environment including forests, lakes, rivers, wildlife, and to have compassion for living creatures, to develop the scientific temper, humanism and the spirit of inquiry and reform, to safeguard public property and to abjure violence, to strive towards excellence in all spheres of individual and collective activity so that the nation constantly rises to the higher levels of endeavor and achievement. These fundamental duties define the role and obligations. Scientific temple. Scientific temple. These duties call upon every citizen to behave in such a manner that he contributes to the nation. He doesn't have to fight for the country, but he has to do whatever is prescribed in the constitution. And as far as science and technology is concerned, as I mentioned, one component is to develop the scientific temper, humanism and the spirit of inquiry. And second is to value the and preserve the rich heritage of our composite culture. These are two components which are very relevant to the contemporary and future generations. Firstly, we must promote the scientific temper. That means evidence-based, logic-based conduct and behavior. And we should not be tempted by the so-called jo unverified jo hote hain ya kya kehte hain jisko andhvishwas. Andhvishwas jo hai us par hum na jaye jab tak ki usko scientific tarike se prove na kiya ja sake. Ye hai scientific temper ka matlab, that is evidence based conclusions and behavior. The second is to strive excellence. That means we must do our best. Whatever activity we are in, doing, we must do our best. That means
यू शुड टेक प्राइड इन वॉट एवर यू आर डूइंग. आई कम अक्रॉस ए लार्ज नंबर ऑफ पीपल हु आर अनहैप्पी विद देयर जॉब्स. हाउ मेनी पीपल आर गेटिंग गवर्नमेंट जॉब्स और इवन पब्लिक सेक्टर जॉब्स? वेरी स्मॉल फ्रैक्शन ऑफ इंडियन पॉपुलेशन. द टोटल नंबर ऑफ पीपल वर्किंग इन द गवर्नमेंट एंड पब्लिक सेक्टर एंड अंडरटेकिंग्स, यू वुड नॉट बिलीव, runs into 4.5 crores. 4.5 crore लोग जो हैं वो सरकार पर सरकार में काम करते हैं, जिसमें आर्मी भी शामिल है. अगर ये माना जाए कि हर परिवार में एक आदमी काम कर रहा है और 3 लोग काम कर रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं 4.5 crore को, यानी कि 14-15 crore लोगों को सरकार सपोर्ट कर रही है डायरेक्टली बाय वे ऑफ एम्बोल्यूमेंट्स एंड अदर पर्क्स. अर्थात 10% लोग डायरेक्टली गवर्नमेंट पर निर्भर है. और हमें यह देखना कि देश को आगे ले जाने के लिए स्वतंत्रता दिवस का मतलब तभी होगा जबकि हम कमिट करें कि हम देश की सेवा करेंगे. विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन फ्रॉम द गवर्नमेंट फ्रॉम द नेशन, वी विल डू आवर बेस्ट. दैट शुड बी आवर spirit. I have seen, like many others who are attending this conference, we have seen the worst. I can't forget 1962 when we were attacked by China. China took our territory. Chamolai had come. We used to live in Motiba. All these dignitaries used to come, pass through Dholakua. Kennedy came, Eisenhower came, many others came, Tito, Eisenhower and others of the day. They all came on open car. But when Chamolai came, he came in a closed car. We have to remain united, become prosperous enough and strong enough to take on China. This is the biggest challenge before the country today, both in terms of trade, commerce, and the border disputes. There we have failed in bringing about foreign policy. We followed the policy of non-alignment. It paid us, but we did not understand China properly. I feel time has come for every Indian to contribute his best to make India stronger, so that we acquire rightful place in the world politics. We should not expect anything in return if we have to do service to the nation. Whether you are a student, you are a teacher, you are an officer, you are an army man, you are a commoner, you are a small shopkeeper, all of you should work together with honesty, sincerity, dedication, and with the motive that we have to make, hame desh ko banana hai. Main 1962 mein jab Allahabad mein padh raha tha school mein, तो हर रोज कोई ना कोई टीचर हमें बता जाता था कि भाई हमें देश को बनाना है. इस चीज को हमें भूलना नहीं चाहिए. वी अवर बेस्ट ट्रिब्यूट टू द फ्रीडम फाइटर्स विल बी दैट वी कंट्रीब्यूट अवर बेस्ट एज सिटीजन्स ऑफ इंडिया. एंड दिस इज माय रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू. आप सब नौजवान साथी हो, बच्चे हो, आपको बहुत लंबा जाना है, तो आप देश के प्रति कमिटमेंट रखें विदाउट एक्सपेक्टिंग एनीथिंग इन रिटर्न. देशवासी ही आपको बहुत कुछ देगा, दे रहा है और देता रहेगा. जय हिंद, जय हिंद एंड हैप्पी इंडिपेंडेंस डे वंस अगेन. थैंक यू सर, थैंक्स अ लॉट. तो जैसे सर ने ये बात की है साइंटिफिक टेंपर की, तो मुझे ये लगता है कि जो हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू रहे हैं, दे ऑलवेज आस्क अबाउट साइंटिफिक टेम्पर्स, साइंटिफिक एटीट्यूड, इन सब के बारे में. तो जैसे जनरेशन बढ़ी है तो और टाइम चेंज हुआ है, तो हमें
आईटी सेक्टर के बढ़ने के बाद और ज्यादा साइंटिफिक टेंपर को अजमाने की जरूरत है, क्योंकि अब सिर्फ किसी चीज को मानना ही साइंटिफिक टेंपर नहीं रहा है, किसी चीज को अगर ना मानना है तो भी हमारे पास साइंटिफिक लॉजिक उसका होना जरूरी है। तो मैं मैम के धर्मवीर जी से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो अपनी तरफ से कुछ वर्ड्स कहें मैम के। धन्यवाद और सबको शुभ प्रभात आज के शुभ दिन पे, आजादी की पूर्व संध्या पर। और मैं बिंदिया से एक रिक्वेस्ट है कि मेरा, मैं 3-4 मिनट लूंगी क्योंकि धर्मवीर जी ने काफी टाइम ले लिया है, पर मैं इसकी तैयारी के साथ आई थी, सो प्लीज अलाउ मी। दिस इज अ कॉम्पिटिटिव आइटम फॉर द चिल्ड्रन हु आर पार्टिसिपेटिंग इन द कॉम्पिटिशन टूडे, एंड वॉट यू हैव टू डू इज आई विल शो यू अ फोटो, यू हैव टू आइडेंटिफाई दिस साइंटिस्ट। आई थिंक हम चैट विंडो यूज कर सकते हैं। हाँ, चैट यूज कर लो एंड आई विल गिव यू 1 मिनट एंड आफ्टर दैट आई विल टेल अबाउट हिम। जिनको बंगला पढ़ना आता है वो पढ़ लेंगे, पर मुझे नहीं लगता कि ये किसी को एडवांटेज होगा। और तो सबने चैट विंडो पे डालो भाई, चैट डालिए फटाफट, इनको आइडेंटिफाई करिए। मैम एक बार और शेयर कर दें फोटो। एक आंसर आया है। ओके गुड, एक और आया है और फटाफट, बस अब 1 मिनट होने ही वाला है। तो जिसने जिसने सही आंसर लिखा उनको साधुवाद, और मैं बिंदिया से रिक्वेस्ट करूंगी कि इनका स्पेशल मेंशन इनके सर्टिफिकेट में किया जाए। तो ये हैं बंगाल के बहुत प्रसिद्ध जाने माने रसायनविद, इन्होंने बंगाल केमिकल की भी प्रतिष्ठा करी और आचार्य कहते हैं इनको, तो जरूर प्रोफेसर रहे होंगे। तो इन्होंने ये जो बंगला में लिखा है, मैं सिर्फ इसका ट्रांसलेशन आपको बताऊंगी आज, क्योंकि साइंटिफिक टेंपर की बात हो रही है इसलिए ये रेलिवेंट है। तो आचार्य पीसी राय लिखते हैं, मैंने क्लास में इतनी मेहनत से छात्रों को पढ़ाया कि जब पृथ्वी की छाया चंद्रमा के ऊपर पड़ती है तब चंद्र ग्रहण होता है। उन्होंने वो पढ़ा लिखा, नंबर भी पाए और पास भी किए, पर मजे की बात यह है कि जब सच में चंद्र ग्रहण हुआ तब उन्होंने जोर जोर से ये कहा कि चंद्रमा को राहु ने ग्रास कर लिया है, और रास्ते में निकल पड़े ढोल और शंख लेकर कीर्तन गाते हुए। तो ये थी साइंटिफिक एटीट्यूड की बात, बट दैट वॉज वॉट 100 years ago, more than 100 years ago. Today, I believe we have made much progress. क्योंकि पिछले साल सूर्य ग्रहण हुआ था और हमने कुरुक्षेत्र जाकर के उसको कवर किया था, और उस समय सारे भारत से जो बच्चे जुड़े थे उनमें सूर्य ग्रहण देखने के लिए बहुत उत्साह था। तो इसमें मेरा पर्सनल मैसेज ये है कि सूर्य और चंद्रमा के विषय में आप कीर्तन गाते रहिए, लेकिन जो वैज्ञानिक विषय हम क्लास में पढ़ते हैं या और कहीं भी सीखते हैं उसमें विश्वास रखिए, विज्ञान पे विश्वास रखिए और विज्ञान को अपने जीवन में उतारिए। धन्यवाद। ब्यूटीफुल मैम। विवेक जी विवेक जी आई थिंक उनके कुछ हेलो जी जी आ गया, मेरा नेटवर्क आ गया। तो अब इसके बाद जो हमारे जितने भी हमारा जो ऐसे रीडिंग कंपटीशन है वो शुरू होने वाला है,
तो मैं सबको रिक्वेस्ट करूंगा जितने भी पार्टिसिपेंट है कि ये कंपटीशन अबाउट 30 to 40 मिनट्स चलेगा, तो अगर आप अपने पास कोई पानी का गिलास वगैरह रखना चाहते हैं या कुछ तो वो रख सकते हैं, अपना रेडी कर लीजिए। एंड अब मैं बिंदिया मैम को कहूंगा कि वो ये सारा सेशन को कोऑर्डिनेट करें, और उससे पहले जितनी भी कोऑर्डिनेशन टीम है उसको भी जरूर इंट्रोड्यूस करवाएं। बिंदिया मैम चल नहीं रखे ओके, थैंक यू विवेक जी। हम लोगों ने टाइम लिमिट जो थोड़े रूल्स है वो मैं बता देती हूँ। जो हमारी टाइम लिमिट है स्टूडेंट्स की अपनी रेसिटेशन की 3 मिनट है। 3 मिनट पे जो हमारा जो टाइमर है समरीत एंड प्रथम, ये हमारे टाइमर्स हैं, और 3 मिनट पर समरीत पहली कॉल आउट देगा कि 3 मिनट्स आर ओवर, एंड 3:30 इज द डेडलाइन। 3:30 पर वो सेकेंड कॉल आउट देगा कि 3.5 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। दूसरा हम उसी ऑर्डर में जाएंगे जिस ऑर्डर में हमने आपको कोडिंग दी थी। पहले हम कॉलेजेस कवर करेंगे क्योंकि कंटेस्टेंट्स कम हैं, फिर हम स्कूल के स्टूडेंट कवर करेंगे इन द सेम ऑर्डर विच वी हैड सेंट। और वी होप कि आप उतना ही कंटेंट बोले जिसके लिए आपको जो आपने हमें राइटअप भेजा था वही कंटेंट आप मोस्टली करें। आप थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हो ऊपर नीचे कुछ वर्डिंग्स के, बट जो कंटेंट है अगर वो ज्यादा डिफरेंट हुआ तो वी कैन डिस्क्वालीफाई यू। ओके, सो हमारे जो गेस्ट हमारे जो जज हैं आज के वो हैं प्रोफेसर आरसी सिंह। ही हैज हेल्प्ड अस स्क्रूटनाइज ऑल द राइटअप्स वेरी केयरफुली, एंड आई इफ देर आर एनी अदर क्वेश्चंस फ्रॉम पार्टिसिपेंट्स प्लीज आस्क नाउ। एंड आरसी सर, इफ यू थिंक आई हैव मिस्ड समथिंग प्लीज एड इट, else I think we can start. Ask you to unmute yourself, kindly unmute and start. Your videos should be on, please keep your videos on. Yes, hello, good morning to all of you. I am Kiran, daughter of Pemaram Badala, and I am currently a BA student of Jain Vishwabharati Ladnu Nagar. First of all, wish you happy independence in advance. As you all are informed that today we all have joined together to discuss about the essay given by the organization. That's why without wasting and any more time, I just want to take part in article reading competition regarding Azadi Ka Amrit Mahotsav. I have chosen an essay and scientific story and science moment in India. Please listen carefully and moment me to give my best. There are many fields of scientific story and science movement modern India likes. Scientific story in pre-independence day India, physics, medicine and surgery, post-independence and automatic energy and space and electronic and information technology and biotechnology. Introduction about the essay. There are so many scientific history and science moment in modern India. There are some great personality and scientifics who discovered valuable things and accepts for making our life easy and comfortable. Scientific history in pre-independence India. The history of scientific discovering and development in India dates back to the Vedic era and Aryabhatta. The famous mathematics of the Vedic era invited zero. It is believed that ancient Indian scholars and developed geometry theorems before Pythagoras had made them popular. Physics, the concept of atom can be tracked to the Vedic times, and the material world was divided into 5 elements, namely earth, fire, air and water, and other or space. Medicine and surgery. Ayurveda is probably the oldest system of the medicine science in world. And post independence India has witnessed considerable growth in the field of science and technology post independence. And thank you so much, ma'am.
Okay, thank you, Kiran. Next, I don't see next contestant C2. She informed me she has some connectivity issues. So I'll call upon our next contestant, Sanya Monga, code number C3. Judges, kindly note, C2 is not present. So Sanya Monga is code number C3. And she is a PhD scholar from Guru Nanak Dev University. Her topic is History of Science in Punjab. Sanya, I am asking you to unmute yourself. Kindly switch on your video. Good morning, everyone. I am Sanya Monga, pursuing my PhD from Guru Nanak Dev University. First of all, I would like to congratulate you all on the event of Independence Day. My topic is History of Science in Punjab. It has been rightly said that the true laboratory is the mind, where behind illusions we uncover the laws of truth. The land of five rivers, Punjab, is well known for its agricultural fields, food, festivals, infrastructure, crafts, etc. But many of us are unaware of the fact that the success and glory behind these things owe to the scientific minds of our ancestors. Scientific practices such as building of diversion canals for irrigation, utilization of fire-baked bricks that can hold up moisture to construct drainage systems were dwelt in the Indus Valley Civilization. This marked the beginning of science in Punjab. Land measurement tools made from rope and bamboo poles were used to collect land revenue. The handicrafts such as baskets were made from plant and agro waste materials. The crafting of copper and brass utensils of different shapes was done by hammering the metals along with heating by using wood-fired stoves. Sand and tamarind water was applied for polishing and finishing. Moreover, by using innovative techniques in construction, for instance, dormical shapes, rounded arches, the forts and structures were made heat-resistant and sturdy. The 350-year-old bridge made by Mughal Emperor Jahangir on Old Grand Trunk Road can still bear up to 3 times of load that it has been bearing till date. Ruchi Ram Sahani, the first scientist of Punjab, not only brought prestige to the nation during the British rule by working with great scientists such as Niels Bohr and Rutherford, but also brought up young minds of Punjab, for example, Shanti Swarup Bhatnagar. He delivered lectures on science using Latin slides, which he used to prepare by dipping the glass plates in gum solution and then scrapping diagrams over that dried rough surface and later on projecting them on wall with the help of Latin. He also demonstrated experiments with equipments made from his personal savings. This not only improved the teachings of schools and colleges of that time, but also popularized science among ruler people, rajas, and nawabs. Many other scientists of Punjab contributed significantly in various fields of science. For example, Hargobind Khurana explained the genetic code and its role in protein synthesis. Shanti Swarup Bhatnagar studied the effect of magnetism on the chemical reactions. Abdus Salam contributed in the electroweak unification theory of particle physics, and Yash Pal worked on cosmic ray study. Looking into the current scenario, the interest of youth towards science is decreasing. So there is an urgent need to revive the curiosity with effective teaching strategies, as well as initiatives of government through organization of workshops, conferences, competitions, street side lectures in rural areas involving young scholars will prove fruitful. Thank you. Thank you, Sonia. Our next contestant is Akshita Agarwal, code number C4. She is a BSc Honours Physics final year student from Guru Nanak Dev University, and her category is Scientific Stories in Science Movements in Modern India. Akshita, I am asking you to unmute yourself. Kindly switch on your video. Hello, am I audible, ma'am? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਸਾਰੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਨਮਸਕਾਰ ਅਤੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਮਹੋਤਸਵ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅਕਸ਼ਿਤਾ ਅਗਰਵਾਲ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਫਿਜ਼ਿਕਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੀ ਸਟੂਡੈਂਟ। ਅਸੀਂ ਗੌਰਵਸ਼ਾਲੀ ਭਾਰਤੀ ਨਾਗਰਿਕ ਹਾਂ, ਸਿਰਫ ਸਾਡੇ ਪੁਰਖਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਲਈ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰਤੀ। ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸ਼੍ਰੀ ਇੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਗੁਜਰਾਲ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸਨ ਜੋ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਰਾਸ਼ਟਰ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਰਹੇ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰਾਂਗੇ ਗੁਜਰਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਯੋਗਦਾਨਾਂ ਨੂੰ। ਮੇਰੇ ਆਰਟੀਕਲ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ ਗੁਜਰਾਲ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਵਿਗਿਆਨਿਕ ਸੁਪਨਾ।
ਭਾਰਤ ਦੇ 12ਵੇਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸ਼੍ਰਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਗੁਜਰਾਲ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿਗਿਆਨਿਕ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਸਮਰਥਕ ਸਨ। ਆਪਣੀ ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਭਲੇ ਲਈ ਇੱਕ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਖੁੰਝਿਆ। ਆਪਣੇ ਵਤਨ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਯੋਗਦਾਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 1975 ਵਿੱਚ ਜਲੰਧਰ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਅਤੇ 2005 ਵਿੱਚ ਕਪੂਰਥਲਾ ਵਿਖੇ ਅਤਿ ਆਧੁਨਿਕ ਪੁਸ਼ਪਾ ਗੁਜਰਾਲ ਸਾਇੰਸ ਸਿਟੀ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ। 4 ਦਸੰਬਰ 1919 ਨੂੰ ਜੇਹਲਮ ਵਿਖੇ ਜਨਮੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਜਰਾਲ ਸਵਤੰਤਰਤਾ ਸੈਨਾਨੀਆਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹਨ। 11 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਸੁਤੰਤਰਤਾ ਸੰਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਲਈ ਪੁਲਿਸ ਦੁਆਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁੱਟਿਆ ਗਿਆ। 1942 ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਛੱਡੋ ਅੰਦੋਲਨ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਗੁਜਰਾਲ ਨੇ 17 ਅਕਤੂਬਰ 1997 ਨੂੰ ਸਾਇੰਸ ਸਿਟੀ ਦਾ ਨੀਂਹ ਪੱਥਰ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਪੁਸ਼ਪਾ ਗੁਜਰਾਲ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕੀਤਾ, ਜੋ ਇੱਕ ਆਜ਼ਾਦੀ ਸੈਨਾਨੀ ਸਨ। ਇਹ ਇੱਕ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਸੈਲਾਨੀ ਅਤੇ ਵਿਦਿਅਕ ਸਥਾਨ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ। ਗੁਜਰਾਲ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਤਰਕ ਅਤੇ ਵਿਗਿਆਨਿਕ ਸੁਭਾਅ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਉੱਦਮ ਦੇ ਸਥਾਪਨਾ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਕਈ ਮੰਤਰਾਲਿਆਂ ਅਤੇ ਵਿਭਾਗਾਂ ਤੋਂ ਸਹਿਯੋਗ ਅਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਕਪੂਰਥਲਾ ਦੇ ਬਾਹਰੀ ਹਿੱਸੇ ਤੇ ਬਣੀ ਪੁਸ਼ਪਾ ਗੁਜਰਾਲ ਸਾਇੰਸ ਸਿਟੀ ਮੁੱਖ ਤੌਰ ਤੇ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਆਧੁਨਿਕ ਵਿਗਿਆਨਿਕ ਸੁਭਾਅ ਪਾਉਣ ਦੇ ਉਦੇਸ਼ ਨਾਲ ਬਣਾਈ ਗਈ ਸੀ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ APJ ਅਬਦੁਲ ਕਲਾਮ ਨੇ ਵਿਗਿਆਨ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨਾਲ ਮਿਲਣ ਲਈ 3 ਵਾਰ ਸਾਇੰਸ ਸਿਟੀ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦਾ ਉਦੇਸ਼ ਵਿਗਿਆਨ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਯੋਗ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ। ਪੂਰਾ ਦੇਸ਼ ਗੁਜਰਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਸ਼ਟਰ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦਾ ਟੀਚਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹਰ ਸਾਲ ਸਾਇੰਸ ਸਿਟੀ ਦੁਆਰਾ ਆਯੋਜਿਤ ਵਿਗਿਆਨ ਅਤੇ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਪ੍ਰਤਿਯੋਗਤਾ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਗੁਜਰਾਲ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੇ ਸੱਚ ਹੋਣ ਬਾਰੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਦੱਸਦਾ ਹੈ। ਧੰਨਵਾਦ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਅਕਸ਼ਿਤਾ। Our next contestant is Rekha, code number C5, from Jain Vishwa Bharati Institute. Her category is Role of Indian Scientist in Independence Struggle. I am unmuting you, Rekha, and kindly switch on your video. Good morning. Good morning, all of you. My name is आवाज आ रही है मैम? आ रही है बेटा। तुम अपना वीडियो ऑफ कर लो रेखा, मेरे ख्याल कनेक्शन प्रॉब्लम है। कोई बात नहीं, वीडियो ऑफ रख के बोलो। ओके मैम। गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू, माय नेम इज रेखा देवी गुजर फ्रॉम जैन विश्वभारती इंस्टीट्यूट लाडनो राजस्थान। माय टॉपिक इज स्वतंत्रता संग्राम में भारतीय वैज्ञानिकों की भूमिका। भारत के स्वतंत्रता संग्राम की 75वीं वर्षगांठ पर स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में महज स्वतंत्रता संग्राम में भारतीय वैज्ञानिकों की भूमिका बताते हुए उस समय के प्रमुख वैज्ञानिकों का नाम इस प्रकार बताना चाहती हूँ। आज भारत को स्वतंत्र हुए करीब 2 शताब्दियां बीत चुकी है। आजादी की लड़ाई में भारतीयों ने सिर्फ बंदूक से ही नहीं कलम से भी संघर्ष किया है। देश के हर वर्ग से जुड़े लोग आजादी को हासिल करने के लिए प्रयासरत थे। स्वतंत्रता के संघर्ष में मजदूर, किसान, छात्र, नेता, शिक्षक और जवान तो शामिल थे ही, लेकिन उस समय के वैज्ञानिकों के मन में भी आजादी की लौ सुलग रही थी। इनमें से कहीं ने अंग्रेजों को झुकाने पर मजबूर किया तो कहीं ने देश सेवा के अप्रतिम उदाहरण पेश किए। वैज्ञानिक लेखन देवन मारवाड़ी कहते हैं कि हमारी पीढ़ियों को हमारे वैज्ञानिकों से दूर रखा गया, इनके बारे में कहीं भी कुछ भी नहीं लिखा या पढ़ाया गया। भारत के स्वतंत्र संग्राम में देश के प्रमुख वैज्ञानिक में से चंद्रशेखर वेंकटरमन, यह भारत के महान भौतिक वैज्ञानिक थे। इनको नोबेल पुरस्कार दिया जाना तय किया गया, लेकिन इन्होंने लेने से मना कर दिया, क्योंकि जब पुरस्कार लेने गए तब वहां सारे अंग्रेज ही थे, यहाँ तक कि झंडा भी ब्रिटेन का था। तब इन्होंने कहा, मेरे गरीब देश का कोई नागरिक तो छोड़िए, मैं अपने देश के झंडे के नीचे भी यह सम्मान नहीं ले सका। सेकेंड, आचार्य प्रभुल चंद्र राय, यह भारत के एक और महान वैज्ञानिक थे जिन्होंने हमेशा देश को विज्ञान से ऊंचा रखा। इन्होंने कहा, विज्ञान प्रतीक्षा कर सकता है लेकिन स्वराज नहीं। इनका मानना था कि विज्ञान मानव जगत की सेवा के लिए है और इनकी राह राजनीति से होकर गुजरती है, वरना विज्ञान का फायदा देशवासियों को नहीं मिलकर उन पर राज करने वालों को मिलेगा। उस जमाने में कहा गया था कि अगर गांधी जी के पास 2 फरफुले और होते तो स्वतंत्रता जल्द ही मिल जाती।
थर्ड है जगदीश चंद्र बसु, यह देश के सर्वाधिक चर्चित वैज्ञानिक थे। इन्होंने सर्वप्रथम बताया कि पेड़ पौधों में भी जान होती है। स्वतंत्रता के समय इनको भारतीय होने पर कम वेतन दिया गया, लेकिन इन्होंने इसका विरोध किया और 3 साल में पूरा वेतन एक साथ लिया। अन्नामणि, अन्नामणि दुनिया की पहली वैज्ञानिक थी जिन्होंने ओजोन परत की चर्चा की। उन्होंने देश के लिए 100 से अधिक मौसम उपकरणों की खोज की। इन्होंने 12 वर्ष की उम्र में अंग्रेजी लाइब्रेरी की सारी पुस्तकें पढ़ ली। धन्यवाद। ओके, थैंक यू रेखा। ओके, आई थिंक हमारे जजेस में कुछ प्रॉब्लम हो रही है ऑडियो की। मीन टाइम वो प्रॉब्लम ठीक हो, आई वुड लाइक टू गिव सम स्टैटिस्टिक अबाउट आवर प्रोग्राम, दैट हाउ मेनी स्टूडेंट्स पार्टिसिपेटेड एंड how many were from school background, how many from college background. So pehli cheez to main batana chahti hu kyunki the number of school participants were more in our case. We have distributed the award amount among college and school students, so these details I will share later. But we received over 100 entries for this competition, and 42% were from college level and 58% were from school level. We received 42 entries each for history of science in Punjab and role of Indian scientists in independence struggle, and 16 under the topic scientific stories and science movements in modern India. And it was also noticed that more than 20% of the entries were for age group 11 to 12 years. So I hope the audio problem of our judge has been solved. Otherwise, we can right away start with our school level. So this concludes our college level. Thank you, contestants from the college. Unfortunately, C2 could not join. And if she is able to send her recorded video, we will consider that recorded video because she had some internet issues. I would like to call upon our first school level contestant, Lovepreet Kaur. She is from Shima Public School in class 12th, and her category is scientific stories and science movements in modern India. So Shima, I am unmuting you and please switch on your video. Good morning everyone. Am I audible, ma'am? Yes. Thank you so much, ma'am. Good morning, everyone. Here is Lovepreet from Shima Public School, Fort S1. And I'm going to tell my topic, scientific stories and science movement in modern India. Today, India stands as a powerful and multicultural society as it has absorbed many cultures and moved on. Although people are turning modern today, holding on to the moral values and celebrating the festivals according to the custom, yet they thrive to better themselves by coming out of the shackles of futile superstitions. Going far back in time, fundamental concept in science originated in India. Acknowledgement in scientific world somehow played an important role in overcoming the superstitions. India's science flourished right through the national freedom movement in India with the famous story of Professor C.V. Raman. Discovery of light scattering led to the Nobel Prize from him in the field of physics. Raman effect precisely explained his curiosity about the blue color of the sky. If Raman effect explained why the sky and sea are blue, Professor Meghnad Sinha, astrophysicist, showed how to measure the temperature of the sun and other stars by simply studying the nature of light they emitted. Bose Einstein statistics by Professor Satyendranath Bose, an Indian physicist who collaborated with Albert Einstein, greatest physicist of all the time, reveals the behavior of fundamental subatomic particles or bosons that are essential force carriers and act like glue to hold matter together. Professor Bose's last student, Professor Partha Ghosh, has some interesting anecdotes about his mentor, especially about his multilingual abilities. Ghosh has also collaborated about his mentor, especially about his multilingual abilities. Ghosh has also collaborated to document the glorious birth of modern science in India in the famous documentary, The Quantum Indians. Professor Bose is not only a scientist within the Einstein connection.
Recently, Indian researchers were among those who worked at the Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory, the LIGO project, that detected the gravitational wave that Einstein had projected 100 years ago. In 1916, LIGO detector detected gravitational wave that reached the Earth billions of years after cosmic events like collision of massive neutron stars or black holes moving at extreme accelerations, merging together as they travel through space-time fabric of the universe. Professor Subramaniam Chandrasekhar gave us framework to project the evolution of stars depending on their masses, how they end up either as neutron stars or black holes. This was upon the famous Chandrasekhar limit enlightenment had led it to invest in scientific knowledge, which has brought in prosperity. There are far more stories that communicate dynamic and beautiful journey of science movement in India, in modern India. Professor Patago stated that India can achieve its great potential only by harnessing its creative intellect, which is two in eight tribe. Thank you so much. Thank you, Lakshmi. Our next participant is Nishtha Kochar from the Millennium School, and her category is History of Science in Punjab. She is from 8th standard. So Nishtha, I am asking you to unmute yourself. Please switch on your video. Yes, ma'am. Punjab maybe have been losing its scientific tempo, but it was a front runner in the field even before the dawn of modern civilization. Good morning and Sat Sri Akal to all my vibrant and experienced dignitaries. Today, I, Nishtha Kochar of the Millennium School, Amritsar, would gladly like to share the history of Punjab with all of you. India's present state of development of science and technology has a long history, and the seeds of study of science have been sown in different parts of the country, in different forms, at different time periods. A brief account of the beginning of science study in its embryonic form in northwestern part of India is presented here, which may be of use to those interested in the overall history of development of science in India. Work related to science by two persons who initiated the study of science in the Punjab since mid-19th century, Ramchandra, and the other is Ruchi Ram Sahni. Teaching of science started during late 70s when Government College Lahore was established, which became the nucleus of the Punjab University. Ramchandra. He was a founder father of Urdu science journalism in India. During his turn, the idea of setting up of Mahindra College for teaching of European science was convinced, and the plan was executed accordingly. Ramchandra's contribution to Urdu journalism, promotion of education in general and science in particular in the vernacular medium, deserves to be noted. Professor Ruchi Ram Sahni, 1863 to 1948. He was born 14 years after the British annexation of Punjab and lived to see India became independent. Ruchi Ram Sahni made concerted efforts to propagate science in Urdu and Punjabi and integrate it into society and economy. He was the first Indian scientist in India Meteorological Department, 1885 to 1887. He became the first Indian science professor at Government College Lahore. In 1885, Sahni established the Punjab Science Institute, PSI. The objective of PSI was to spread science through popular lectures and actual demonstrations among general public. The legacy of scientific instrument manufacturing in Punjab may be tracked back to early efforts of Sahni. He improved the quality of science teaching in Punjab. Using his personal savings, he decided to open 30 minutes a part and instruments for conducting experiments. He deployed novel technique of lantern slides. He also delivered lectures on popular discoveries of the period, such as wireless X-rays and Edison's phonograph. He was a rare combination of being a scientist, educationalist,
science communicator, businessman, and nationalist. Thus, modern and dusters that came the title of being science cities like Bangalore and Hyderabad. But few would know that undivided Punjab in British India not only produced some of the brightest scientific minds like Hargobind Khurana, Shanti Swarup Bhatnagar, Abdus Salam and Yashpal. The state has launched Mission Innovate Punjab to build an innovation ecosystem. Thus, Punjab hosts India's largest science outreach event this week, annual session of the Indian Science Congress at Fagwara. Punjab state has thus played a pioneering role in connecting science with people a century ago. Thank you. Nishtha, you have exceeded your time limit. The next contestant is S3 Gurpreet Kaur. She is from Holy Heart Presidency School and she is in 11th standard. Her category is Scientific Story, Science Movements in Modern India. So I am unmuting S3. Gurpreet, kindly switch on your video. Am I audible to everyone? Yes. Good morning, everyone present over here. My name is Gurpreet Kaur and I am from Holy Heart Presidency School, Amritsar. I study currently in plus one standard. My topic is scientific stories and science movements in modern India. Science and technology is encroaching on each and every sphere of human life. In the modern era, we hear a new invention almost every minute, which is completely out of the box and may be very useful to the people around the globe. Lately, due to the coronavirus pandemic, there are a lot of scientists who put their skills to test in order to find vaccination against the fatal disease. India is blessed with great scientists who have made the whole country feel proud, as India is one of the first few countries to come up with a vaccination of the disease. The number of scientific stories and scientific movements are burgeoning day by day in modern India. My essay will further delineate a few recent scientific stories in India. Indian scientists and technologists have achieved spectacular success lately in the space and defense sector with a series of high-impact missions. There were inventions ranging from nanotechnology to space. I will talk about a few over here. The first one to point out here in this context is the world's thinnest material with novel technique. This is pushing the envelope in nanotechnology. Researchers at the Indian Institute of Technology, Gandhinagar, have developed a material that is 1 lakh times thinner than a sheet of paper. They have synthesized a two-dimensional material. This is said to be the world's thinnest material. Another striking invention made by the Indian scientists is space weather warning model that rules out mini ice age. In this, a team of scientists from Kolkata have dismissed the speculation that the upcoming sunspot cycle is going to be stronger based on calculations using a model developed by them. The near Earth and interplanetary space environment conditions and solar forcing of climate over the upcoming sunspot cycle will likely be similar or marginally more extreme relative to what has been observed during the past decade over the current solar cycle. The method makes it possible to make the predictions almost a decade before the next sunspot cycle activity peaks in strength. Nevertheless, scientists use a silk wire polymer to develop artificial vertebral disc. Elaborating it further, scientists at Indian Institute of Technology developed a silk-based bio-artificial disc that may find use in displacement therapy in future. The group has developed a fabrication procedure for a silk-based bio-artificial disc adopting a directional freezing technique. The disc mimics internal efficacy of human disc and its mechanism properties too are similar to those of the native ones. The use of silk biopolymer disc to fabricate a biocompatible disc can reduce the cost of artificial disc in future. These are a few revelations that elevate the sense of pride of people of India. Thank you very, very much. Thank you, Gurpreet. Next speaker is Divija Punj from BCM Arya Model Senior Secondary School. She is in 8th standard and she will talk about history of science in Punjab. Hey, Gurpreet, can you mute yourself? Gurpreet, kindly mute.
Okay, so I am now going to unmute. Unfortunately, I don't see S4 here. So we'll move to S5, Avneet Kaur. Judges, kindly note, S4 is not present. So the next speaker will be Avneet Kaur, S5, from 9th standard. And her topic is role of Indian scientists in independence struggle. Avneet, I'm unmuting you. Kindly switch on your video. Yes, ma'am. Good morning, everyone. Myself, Avneet Kaur. I am the student of grade 9 from Data Bandishwar Public School. Today, I feel highly privileged to share my views on the topic of role of Indian scientists in their independence struggle. First of all, happy Independence Day to all. After the struggle of about two centuries, India got from the British rule. In the freedom of struggle, Indians fought not only with guns, but also with pens. Workers, farmers, students, leaders, teachers, and soldiers were involved in the struggle for independence. But the spirit of freedom was burning in the mind of the scientists of that time. Let us know about the stories of patriotism of some of these scientists. Chandrasekhar Venkatarao. He made an in-depth study of the motion of the speed of light and reading effect of other things on it, which is called the Raman effect. He has given a description of how he started crying in a gathering remembering his poor country while receiving the Nobel Prize. Venkatraman went to collect the Nobel Prize in Stockholm, Sweden. This award was given to him by the King Gustav there. In the meeting where this award was to be given, there were dignitaries dressed in suits and ties. He was in his familiar country dressed in a turban and a close neck coat. When they looked around in the meeting, they did not see any person related to their country. He got a little emotional thinking this. After that, he looked up and he saw the Union Jack, the flag of Britain. He thought that, leave any citizen of my poor country. I could not take this honor even under the flag of my country. As soon he thought of this, tears started flowing in his eyes. Raman has also received Bharat Ratna and Lenin Peace Awards. Acharya Praful Chandra Rai. He was another scientist in India. He was a great chemist of India. He was greatly influenced by Mahatma Gandhi and, like him, followed the ideals of simple living and high thinking. Mahatma Gandhi was very impressed by his hard work, loyalty, and patriotism. He often used to give his examples to youth and strange. Seeing his costume, Mahatma Gandhi used to say that he will be such a great scientist. The flame of freedom was always burning in the mind of Acharya Prafulla. He always put the country's independence above science. He believed that science is the service of the human world and its path goes through political freedom. Otherwise, the benefit of science will go to the countryman and not to those who do them. He often told his students that science can wait, but Swaraj cannot. Very meritorious and educated at Andy Burke University. That was not given a place in the education service due to the discrimination of the British. Even in presidency college, he used to get very less salary. When they raised their voice against it, the British told him that you are so brilliant, so why don't you do your research? After this, he built a laboratory in his room, which today is known as Bengal Chemical. He spent his life in the same room and did not even get time to get married during the service of science. He was a scholar of chemistry as well as history and wrote a world famous book called History of Indochemistry. In those days, it was said that if Gandhi had two more Prafulla, then Swaraj would have. 3 minutes over. Kindly go ahead, Avneet. Avneet, yes, you have 30 seconds to complete. Mama, I have complete. Okay, great. Thank you, Avneet. Thank you. So our next speaker is Zoravar Singh, code number S6 from Holy Heart Presidency School. He is a 10th standard student and his category is Scientific Stories and Science Movements in Modern India.
Zoravar, kindly unmute yourself. Yes, ma'am. आप सब लोग मेरे साथ चेक. आप लोग मेरे वालों परिसत चकाल. मेरा नाम रावर सिंह है. मैं 10वीं जमात हॉली हार्ट का विद्यार्थी हूँ. आज मेरे बोलता विषय आधुनिक भारत विश्व विज्ञान ने वालों कड़ियाँ कांडा हैं. ओ मंजला यूरेना आश्रय मंगन वाले लंग ने भारत देश लोकांदी में समय तक कई तरह फकीर हैं. प्लीज अपना वीडियो ऑफ ऑफ कर लो. बच्चे वीडियो ऑफ कर लो. आपका ना तरफ से कनेक्टिविटी इशू है. आप वीडियो ऑफ करके दोबारा स्टार्ट करो. आपका टाइमर दोबारा स्टार्ट करेंगे. फकीर ने अवतार धारण करके मानवता का कल्याण किया है. जिथे पीर फकीर की धरती है, उथे भारत महान विज्ञानिया विद्वाना की धरती है. पुरातन आधुनिक भारत विज्ञानिया ने अपन खोजा सिद्धांतों समुची दुनिया में अपना नाम कमाया है. पुरातन काल में भारतीय विज्ञानिया ने जो सिद्धांत बनाए सन, वह अज भी आधुनिक विज्ञान का धुरा हैं. साडे पुरातन भारतीय विज्ञानिया ने जो खोजा राही हजार साल पहला सिद्ध कर दिता सी, वह खोजा अज आधुनिक विज्ञान से विज्ञान की प्रगति के मील पत्थर साबित हो रहे हैं. सो अज असी अजिहे विज्ञानी बारे चर्चा करांगे जिन्हां दीआं इजादां ने जिथे भारत नूं विज्ञानी दे खेत्र विच इक विशाल मुकाम प्रदान कीता है, उथे इस समुची दुनिया विच अते अपना ते अपने देश दा नाम रोशन कीता है. उन्हां महान शख्सियत दा नाम डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है. डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जिन्हां दा पूरा नाम अवल पाकिल जैनुबदेन अब्दुल कलाम है, वह मिसाइल मैन 2002 तो लैके 2007 तक राष्ट्रपति के रूप में भारतीय इतिहास के चमकते सितारे रहे हैं. उन्हां दा जीवन संघर्षां नाल भरिया होया सी कि भारत की नवी पीढ़ी प्रेरणा स्रोत है. तमिलनाडु के मध्य वर्ग परिवार में जन्म लेने वाले कलाम जी का सपना सी क्यून पायलट बनते समान दी अनशून. उन्होंने अपने इस सपने पूरे करने लिए अखबार तक वेचे सन. अंत दिन अपने निश्चय उन्होंने बुलंद छूर लिया. उन्होंने भारत मिसाइलों पर दीतियां जिस कारण उन्होंने मिसाइल मैन के नाम जाना जाता है. जो इसरो मैंबर बने उन्होंने कई उपग्रह निरीक्षण योजना अहम और सफलतापूर्वक भूमिका निभाई. उन्होंने योग्यता काबिलियत रखते हुए नासा भेजा गया. अमृतसर सरकार वालों अमरीश की नागरिकता देने की पेशकश की, तो उस समय उन्होंने फैसला करना औखा हो गया कि वह अपने आदर्शों मुख रखते हुए देश वापस परत जा उन्होंने मालामाल होने का मौका मिला है उसनों स्वीकार करन. पर उस वेले डॉक्टर अब्दुल कलाम जी ने अपने देश की तरक्की पहल दी अपने देश वापस आए. फिर डॉक्टर अब्दुल कलाम ने तैनाती DRDO के हैदराबाद निर्माण किया जिन्हां विच डॉक्टर अब्दुल कलाम जी का अहम योगदान सी. इस बार 1903 हेठ राकेट नायक फिर रोहित राकेट दल प्रखंड किया. इस उन्होंने भारत पहले ग्रह विमान M3 दे निर्माण विच अहम भूमिका निभाई. इना ही नहीं, अग्नि मिसाइल अते पृथ्वी मिसाइल सफलता दा चेहरा भी काफी हद तक अब्दुल कलाम जी जानता है. इस उपरंत 1990 रक्षा मंत्रालय इस उपरंत रक्षा मंत्री गया. उस समय भी उन्होंने देख रेख हेठ 1998 पोखरण में दूसरा सफल परीक्षण किया गया. इस तरह भारत की सरकार वालों उन्होंने उपलब्धियों को देखते हुए पद्मा भूषण भारत रत्न अवार्ड नाल सम्मानित किया गया. सो डॉक्टर अब्दुल कलाम जी दी प्राप्तियां देश के योगदान की पहचान की उद्देश्य यह है कि असीं जान सकिए कि डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम जी और होर भारत विज्ञानियों का लोग सारी दुनिया मानती है. धन्यवाद. थैंक यू जोरावर. आवर नेक्स्ट कंटेस्टेंट इज मन्नत प्रीत कोड S7 फ्रॉम होली हार्ट प्रेसिडेंसी स्कूल. शी इज इन 11th स्टैंडर्ड एंड हर कैटेगरी साइंटिफिक स्टोरीज एंड साइंस मूवमेंट्स इन मॉडर्न इंडिया.
मन्नतप्रीत प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। मन्नतप्रीत योर ऑडियो इज नॉट मन्नत काइंडली स्टार्ट। मन्नत आपकी टीचर शायद दूसरे डिवाइस से कनेक्टेड है, उन्हें बोले अपनी आप अपनी वॉल्यूम लो कर दे, नहीं तो एको आएगा। आप वीडियो ऑफ रख सकते हो, आपकी कनेक्शन प्रॉब्लम है, कोई अपनी वीडियो आप ऑफ रख लीजिए। नहीं मन्नत आप अपनी वीडियो ऑफ रखें, आप ट्राई करें। अब स्टार्ट करें मन्नत। आई थिंक देयर सम कनेक्शन इश्यूज विद मन्नत। So we'll move ahead with SA, Manreet Kaur. She is also from Holy Heart Presidency School, a student of 10th grade, and her category is Role of Indian Scientists in Independence Struggle. Manreet, kindly unmute. Yes, ma'am. Am I audible? Yes. Please start. ਮੈਂ ਮਨਰੀਤ ਕੌਰ ਹੋਲੀਹਾਰ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਸਕੂਲ ਦੀ ਵਿਦਿਆਰਥਣ ਅੱਜ ਇਸ ਵਿਸ਼ੇ ਤੇ ਬੋਲਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਉਸਦਾ ਸਿਰਲੇਖ ਹੈ ਸੁਤੰਤਰਤਾ ਸੰਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਦਾ ਯੋਗਦਾਨ। ਕੁਝ ਹੱਸ ਹੱਸ ਚੜ ਗਏ ਫਾਂਸੀਆਂ ਤੇ, ਕਈਆਂ ਖਾਧੇ ਫੱਟ ਸ਼ਮਸ਼ੀਰਾਂ ਦੇ, ਪਰ ਵਿਗਿਆਨ ਤੋਂ ਵੀ ਉੱਪਰ ਜਿੰਨਾ ਰੱਖੀ ਆਜ਼ਾਦੀ, ਸਦਕੇ ਜਾਈਏ ਉਹਨਾਂ ਵਿਗਿਆਨੀ ਵੀਰਾਂ ਦੇ। ਅੱਜ ਪੂਰਾ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ 75ਵੀਂ ਵਰੇਗੰਢ ਮਨਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲਈ ਵਿੱਢੇ ਗਏ ਮਹਾਂ ਸੰਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ, ਕਿਸਾਨਾਂ, ਨੇਤਾਵਾਂ, ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਤੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਤੱਕ ਨੇ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ, ਉੱਥੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਜੂਲੇ ਨੂੰ ਉਤਾਰਨ ਲਈ ਭਾਰਤ ਮਾਂ ਦੇ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਦੇ ਯੋਗਦਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਖੋਂ ਪਰੋਖੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਾਮਰਾਜ ਵੇਲੇ ਅਨੇਕਾਂ ਔਕੜਾਂ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਜਿੱਥੇ ਭਾਰਤੀ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਨੇ ਵਿਗਿਆਨਕ ਖੋਜਾਂ ਦੇ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰਤਿਭਾ ਦਾ ਲੋਹਾ ਮਨਵਾਇਆ, ਉੱਥੇ ਪੈਰ ਪੈਰ ਤੇ ਗੋਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਵਿਰੋਧਤਾ ਕਰਕੇ ਸੱਚੇ ਦੇਸ਼ ਭਗਤ ਹੋਣ ਦਾ ਵੀ ਸਬੂਤ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਲੜੀ ਵਿੱਚ ਮੇਘਨਾਥ ਸਾਹਾ ਇੱਕ ਸਿਰਕੱਢ ਦੇਸ਼ ਭਗਤ ਸਨ। ਜੰਮਦੀਆਂ ਸੂਲਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤਿੱਖੇ ਦੇ ਕਥਨ ਅਨੁਸਾਰ ਮੇਘਨਾਥ ਸਾਹਾ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸਕੂਲੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਸਮੇਂ ਹੀ ਸਕੂਲ ਦਾ ਮੁਆਇਨਾ ਕਰਨ ਆਏ ਬੰਗਾਲ ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੀ ਵਤਨ ਪ੍ਰਸਤੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਤੱਖ ਕੀਤਾ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਸ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਤੱਕ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇੱਥੇ ਹੀ ਬਸ ਨਹੀਂ, ਜਦੋਂ ਮੇਘਨਾਥ ਸਾਹਾ MSc ਪਾਸ ਕਰ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀ ਤੋਂ ਕੇਵਲ ਇਸ ਲਈ ਵਾਂਝੇ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਨੇਤਾ ਜੀ ਸੁਭਾਸ਼ ਚੰਦਰ ਵਰਗੇ ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ ਦੇ ਸਮਰਥਕ ਸਨ। ਇਸ ਸੂਚੀ ਵਿੱਚ ਆਚਾਰਿਆ ਪ੍ਰਫੁੱਲ ਚੰਦਰ ਰਾਏ ਦਾ ਨਾਂ ਧਰੂ ਤਾਰੇ ਵਾਂਗ ਚਮਕਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕੇਵਲ ਇੱਕ ਮਹਾਨ ਵਿਗਿਆਨੀ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਸੱਚੇ ਦੇਸ਼ ਭਗਤ ਵੀ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਅੱਗ ਹਰ ਵੇਲੇ ਸੁਲਗਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ। ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨੂੰ ਵਿਗਿਆਨ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਰੱਖਦੇ ਸਨ। ਉਹ ਬੋਲਦੇ ਸਨ ਕਿ ਵਿਗਿਆਨ ਲਈ ਉਡੀਕ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪਰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਜਾਂ ਸਵਰਾਜ ਲਈ ਨਹੀਂ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੇਕਰ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਰਕੇ ਫਰੋਲੀਏ ਤਾਂ ਜਗਦੀਸ਼ ਚੰਦਰ ਬਾਸੂ ਅਜਿਹੇ ਦੇਸ਼ ਪ੍ਰੇਮੀ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਿਵਲ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਕੇਵਲ ਇਸ ਲਈ ਠੁਕਰਾਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਅਜਿਹਾ ਕਰਨਾ ਆਪਣੇ ਹੀ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨ ਦੇ ਤੁਲ ਸਮਝਦੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਸਿੱਖਿਆ ਸੇਵਾ ਦੇ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਪੈਰ ਧਰ ਕੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੀ ਵੇਤਨ ਮਾਨ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਵਿਤਕਰੇ ਭਰੀ ਨੀਤੀ ਖਿਲਾਫ ਅਜਿਹਾ ਮੋਰਚਾ ਵਿੱਢਿਆ ਕਿ ਅਖੀਰ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਗੋਡੇ ਟੇਕਣੇ ਪਏ। ਇਹ ਉਦਾਹਰਨਾਂ ਪ੍ਰਤੱਖ ਕਰਦੀਆਂ ਹਨ ਕਿ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਕੇਵਲ ਪ੍ਰਯੋਗਸ਼ਾਲਾਵਾਂ ਤੱਕ ਸੀਮਿਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ
बल्कि सच्चे विज्ञानी अपने विचारां कम्मां ते खोजां नाल देश सेवा करके उके देश भगत भी हो निबड़दे हन। इत्थे इह कहना सही टुकदा है कि जय जवान जय विज्ञान। धन्नवाद। थैंक यू मनरीत। S8 मनरीत, सो आई एम अनम्यूटिंग यू, काइंडली स्विच ऑन योर वीडियो एंड स्टार्ट। Am I audible, ma'am? Yes. Sat Sri Akal, ma'am. Manatpreet Kaur, vidyarthan. Aaj is vishay te apne vichar pesh karan ja rahi haan. Usda sirlekh desh bhakt vigyaniyan diyan kahaniyan. Scientific story. Assi samuh bhartvasi azad ambar diyan fizama vich azad panchi vaang udariyan maar rahe haan. Ta nirsandeh इसका सहरा उन्हां महान स्वतंत्रता संग्रामियां नूं जांदा है जिन्होंने अपने निजी सुख आराम त्याग के अपनियां जानां दी कुर्बानी दे आजादी दी सुनहरी सवेर लियांदी। बेशक अज भारतवासी बड़े उत्साह नाल आजादी दी 75वीं वरेगंढ मना रहे हन ते स्वतंत्रता संग्रामियां देशभक्तां नूं श्रद्धांजलियां भेंट कर रहे हन। पर किते ना किते इस संग्राम विच विज्ञान जरिए योगदान देण वाले विज्ञानी ते उन्हां दा देश प्रेम अनगोलियां रह गया जापदा है। इन्हां महान विज्ञानियां ते देश भगतां विच श्रीमती अन्नामणि दा जीवन अजोकी नौजवान पीढ़ी लई बेहद प्रेरणादायक है। अन्नामणि एक महान भौतिक ते मौसम विज्ञानी सन। ओह केरल दे एक ईसाई परिवार नाल संबंधित सन। अंग्रेज हुकूमत वेले जदों केरल विच अछूत जातियां ते अधिकारां दी राखी लई वायकाम अंदोलन चलाया गया तां अन्नामणि इस तों बेहद प्रभावित होए। अन्नामणि महात्मा गांधी जी तो इन्ने ज्यादा प्रभावित सन कि वह हमेशा खादी के कपड़े पाउंदे सन। उन्हां दी पढ़न विच इन्नी ज्यादा लगन सी कि उन्होंने केवल 8 साल की उम्र विच अपने स्कूल की लाइब्रेरी दियां सारियां किताबां पढ़ छड्डियां। अन्नामणि दे परिवार विच एक प्रथा सी कि बच्चे दे 8वें जन्मदिन ते हीरियां दा गहना तोहफे वजो दित्ता जांदा सी। इसे तरह जदों अन्नामणि दा 8वां जन्मदिन आया तां उन्होंने उन्हां दा तोहफा पसंद करन लई कहा गया। ਤਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਜੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੰਗ ਰਹਿ ਗਏ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਐਨਸਾਈਕਲੋਪੀਡੀਆ ਬ੍ਰਿਟੈਨਿਕਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਵਿਸ਼ਵ ਕੋਸ਼ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵਿਸ਼ਵ ਕੋਸ਼ ਅੰਨਾਮਣੀ ਜੀ ਲਈ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਲੰਡਨ ਤੋਂ ਮੰਗਵਾਇਆ ਗਿਆ। ਅੰਨਾਮਣਿ ਉਹ ਬਾਲਿਕਾ ਸੀ ਜਿਸਨੂੰ 8 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵ ਕੋਸ਼ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸੀ ਜਦਕਿ ਅੱਜ ਕਈ ਉਚੇਰੀ ਤੋਂ ਉਚੇਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਲੋਕ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ ਕੋਰੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੰਨਾਮਣਿ ਵੱਡੇ ਹੋਣ ਤੇ ਭਾਰਤ ਦੀ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਵਿਗਿਆਨੀ ਬਣੀ ਤੇ 100 ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਅਜਿਹੇ ਉਪਕਰਨ ਬਣਾਏ ਜੋ ਮੌਸਮ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਸਹਾਇਕ ਸਿੱਧ ਹੋਏ। ਅੱਜ ਭਾਰਤੀ ਮੌਸਮ ਵਿਗਿਆਨ ਦੀ ਆਧੁਨਿਕਤਾ ਅੰਨਾਮਣਿ ਦੀ ਹੀ ਦੇਣ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਹੀ ਬਸ ਨਹੀਂ, ਅੰਨਾਮਣਿ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਅਜਿਹੀ ਪਹਿਲੀ ਵਿਗਿਆਨਕ ਸਨ ਜਿਸਨੇ ਓਜ਼ੋਨ ਪਰਤ ਦੀ ਚਰਚਾ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਚਰਚਾ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਹੀ ਅੱਜ ਵਾਯੂਮੰਡਲ ਬਾਰੇ ਕਈ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੰਨਾਮਣਿ ਨੇ ਨਾ ਕੇਵਲ ਮਹਾਨ ਵਿਗਿਆਨੀ ਹੋਣ ਨਿਬੜੇ ਹਨ ਬਲਕਿ ਆਪਣੀਆਂ ਖੋਜਾਂ ਰਾਹੀਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਵਿੱਚ ਯੋਗਦਾਨ ਦੇਣਾ ਉਸਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਸੂਚੀ ਵਿੱਚ ਸਰਵੋਤਮ ਸਥਾਨ ਦਿਵਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਆਓ ਇਹਨਾਂ ਭੁੱਲੇ ਵਿਸਰੇ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਦਾ ਮਾਣ ਵਧਾਈਏ, ਸੁਤੰਤਰਤਾ ਸੰਗਰਾਮ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਦਰਜ ਕਰਾਈਏ। ਧੰਨਵਾਦ। Thank you, Bita. Our next contestant is Anjanpreet Kaur, S9. Kindly unmute yourself. And her topic, yes, her topic is History of Science in Punjab. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ 75ਵੇਂ ਦਿਵਸ ਦੀਆਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ ਹੋਣ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅਜਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਹੈ, ਮੈਂ 10ਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦੀ ਵਿਦਿਆਰਥਣ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਦਾਤਾ ਬੰਦੀ ਸ਼ੋਰ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵਿਗਿਆਨ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਚਰਚਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵਿਗਿਆਨ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਮੇਹਰਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਜੋ ਕਿ ਅੱਜ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਸਥਿਤ ਹੈ। ਸਿੰਧੂ ਘਾਟੀ ਸਭਿਅਤਾ ਵਿੱਚ ਸਿੰਚਾਈ ਵਿਕਸਿਤ ਹੋਈ ਜਿਸ ਨਾਲ ਵਧੇਰੇ ਯੋਜਨਾਬੱਧ ਬੰਦੋਬਸਤ ਹੋਏ। ਇਹ ਖੇਤਰ ਪੱਛਮ ਨਾਲੋਂ ਵਧੇਰੇ ਉੱਚ ਸੀ। ਇੱਥੇ ਕੰਧਾਂ ਵਿੱਚ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਭਾਂਡੇ ਸਨ ਜੋ ਪਾਣੀ ਦੀ ਨਿਕਾਸ ਦੀ ਆਗਿਆ ਦਿੰਦੇ ਸਨ। ਕੁਝ ਮਾਮਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਪਖਾਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠਣ ਲਈ ਇੱਕ ਪਿੰਜਰੇ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਵੀ ਸੀ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਬਾਲਾਕੋਟ ਵਿੱਚ ਖੁਦਾਈਆਂ ਨੇ ਭੱਠੀ ਹੋਣ ਦੇ ਸਬੂਤ ਦਿੱਤੇ। ਆਰੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖਗੋਲ ਵਿਗਿਆਨ ਅਤੇ ਗਣਿਤ ਦੇ ਗਿਆਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੌਜੀ ਅਤੇ ਤਕਨੀਕੀ ਲਾਭ ਦਿੱਤਾ।
मुगल शासन के दौरान फारसी पहिए की शुरुआत ने नकली सिंचाई की सहूलत दी, जिसके नतीजे वजो खेती विच काफी वाधा होया। तुर्कां द्वारा कागज का निर्माण करने तो बाद सियालकोट एक महत्वपूर्ण उद्योगिक केंद्र वजो उभरिया। फिर सूफी अते सिख गुरु आए, जिन्हां ने अपनियां सिखियावां राही विज्ञानक सुभाअ नूं प्रसिद्ध कीता। महाराजा रणजीत सिंह पंजाब दे पहले शासक सन, जिन्हां ने सिंचाई लई नहरी पानी दी वड्डी पद्धर ते वरतों कीती। आधुनिक भारत विच बहुत सारे शहर अते समूह हन जो बंगलोर अते हैदराबाद वर्गे विज्ञान शहरां दे सिरलेख दा दावा करदे हन, पर बहुत ही घट जानते होंगे कि ब्रिटिश भारत विच अनवंडे पंजाब ने ना सिर्फ हरगोबिंद खुराना, शांति स्वरूप भटनागर, अब्दुल सलाम अते कुछ चमकदार विज्ञानक दिमाग पैदा किए, पर एक विज्ञान संचारक रुचि राम साहनी अपने युग के बहुत सारे विज्ञानी तरह रुचि राम साहनी का मनना सी कि प्रसिद्ध साधना राही लोगों नाल विज्ञान का संचार करना विज्ञान करन लई अटुट है। वह एक विज्ञानी, सिक्ख्या शास्त्री, विज्ञान संचारक, व्यापारी अते राष्ट्रवादी होण दा एक दुर्लभ सुमेल सी। रुचि राम साहनी दे भाषणा तो आकर्षित हो के बहुत सारे लोग पंजाब चो विज्ञानिक तौर ते उभरे। धन्यवाद। थैंक यू अंजनप्रीत, अजनप्रीत सॉरी। लास्ट कंटेस्टेंट इज रिद्धिमा खोसला, काइंडली अनम्यूट योरसेल्फ। शी इज आल्सो फ्रॉम होली हार्ट प्रेसिडेंसी स्कूल एंड शी इज इन 9th स्टैंडर्ड। Our category is Role of Indian Scientists in Independence Struggle. आदरणीय निर्णायक मंडल व आयोजक वर्ग नमस्कार। तो प्रस्तुत करती हूँ अपना विषय, स्वतंत्रता संघर्ष में भारतीय वैज्ञानिकों की भूमिका। आजादी की फिजा में तिरंगा यू ही नहीं लहराया, वीरों देशभक्तों ने हवन कुंड में अपना रक्त चढ़ाया। स्वतंत्रता की वेदी पर कुर्बानियों की बाढ़ आई, ज्ञान कलम तलवार संग विज्ञान ने भी भूमिका निभाई। भारत की पराधीनता से जब सिर मौर नेता व जनमानस त्राहिमाम त्राहिमाम करने लगा, तो हर वर्ग हर श्रेणी अपने अपने प्रयत्नों की संविधा देश की स्वतंत्रता के हवन कुंड में डालने को तत्पर हो गए। क्या स्वतंत्रता सेनानी, क्या राजनेता, क्या लेखक, क्या क्रांतिकारी, सब कूद पड़े आजादी की इस जंग में। एक अन्य वर्ग वैज्ञानिकों का वर्ग भी इससे अछूता न रह पाया, उन्होंने प्रत्यक्ष परोक्ष दोनों रूपों से देश के प्रति अपने कर्तव्यों को निभाया। आधुनिक स्वास्थ्य पद्धतियों में अंग्रेजों द्वारा एलोपैथी तथा जर्मनी द्वारा होम्योपैथी द्वारा उपचार होना शुरू हो चुका था। भारत में इन पद्धतियों के प्रचार और टकराव पर सबसे पहले विरोधी के रूप में उठे डॉक्टर महेंद्र लाल सरकार, जो खुद तो एलोपैथिक डॉक्टर थे, परंतु कुछ विशेष परिस्थितियों में होम्योपैथी के संपर्क में आने पर उन्होंने जिज्ञासावश वैज्ञानिक दृष्टि से इसका अध्ययन मनन किया। एलोपैथी से सस्ती पड़ने व कारागार परिणाम देने वाली होम्योपैथी उपचार पद्धति को उन्होंने आर्थिक दृष्टि से कमजोर वर्ग के लिए हितकारी पाकर ब्रिटिश काउंसिल की बंगाल शाखा के साथ इसके समर्थन में विचार विमर्श किया। ब्रिटिश सरकार ने उनका विरोध करते हुए उनके चिकित्सक अभ्यास पर रोक लगा दी। 1867 में वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु, आचार्य प्रफुल्ल रॉय, डॉक्टर आशुतोष मुखर्जी और बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी तरीके विद्वानों द्वारा इंडियन एसो फॉर द कल्टीवेशन ऑफ साइंस नाम से एक संस्था केवल भारतीयों के लिए स्थापित की गई, जिसमें आगे चलकर सीवी रमन जैसे नोबेल पुरस्कार प्रतिभाशाली वैज्ञानिक भी जुड़ गए। जगदीश चंद्र बसु जी के आजादी एवं विज्ञान में योगदान को भुलाया नहीं जा सकता, जिन्होंने अपनी खोजों से धनोपार्जन की अपेक्षा सेवा भाव को सर्वोपरि मानकर इन्हें सार्वजनिक रूप से प्रकाशित कर दिया, ताकि अन्य शोधकर्ता इन पर आगे काम कर सके। लंदन में भौतिक विज्ञान की शिक्षा प्राप्त कर 1885 में स्वदेश लौटे बसु जी ने प्रेसिडेंसी कॉलेज में पढ़ाने के दौरान जब पाया कि भारतीयों को अंग्रेजी शिक्षकों की तुलना में एक तिहाई वेतन दिया जाता है, तो 3 वर्ष तक वह अवैतनिक रूप से तब तक कार्य करते रहे जब तक उन्हें पूरा वेतन नहीं मिलना शुरू हुआ। भारतीय स्वतंत्रता इतिहास में ब्रिटिश सरकार में डॉक्टर आशुतोष मुखर्जी का भी महत्वपूर्ण योगदान रहा। 1908 में गणितीय सोसाइटी की स्थापना अध्यक्ष पदासीन पर रॉयल कमीशन ने सदस्य का कार्यभार निभाया। इस कार्यकाल में धोती और कोट पहनकर भारतीयता का प्रचार प्रसार किया। कलकत्ता विश्वविद्यालय में भारतीय प्रोफेसरों के साथ साथ अंग्रेजी, अमेरिकी व जर्मन प्रोफेसरों की भी नियुक्ति कर उन्होंने सिद्ध कर दिया कि एक सच्चा भारतीय अपने विचारों में अंतरराष्ट्रीयवादी भी हो सकता है। उपरोक्त वैज्ञानिकों के अतिरिक्त प्रहलाद मुनिलाल वैद्य ने अपनी वैज्ञानिक सोच व गांधी जी संचालित राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ में अपना योगदान दिया। यह कहना अतिशयोक्तिपूर्ण न होगा कि स्वतंत्रता संघर्ष एक ऐसा हवन कुंड था जिसमें यथाशक्ति साधारण जनमानस के साथ साथ वैज्ञानिक सोच ने भी सोने पर सुहागे का कार्य किया। धन्यवाद। थैंक यू रिद्धिमा। सो दिस कंक्लूड्स आवर सेशन, एसे रीडिंग सेशन, एंड कांग्रेचुलेशंस टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स। वी आर ट्राइंग टू
make prepare these results before concluding the session, but we need some time, so I hope that we will be able to do that. Otherwise, we'll convey the results to you afterwards. So, Dr. Vivek, please proceed ahead with the next. Thank you, ma'am. Thank you to all the participants who presented their topics very well. Now, I request Professor Ruchir Gupta ji, who is presiding over today's function, to say some valuable words. Professor Ruchir Gupta ji from GNU, Jawaharlal Nehru University, Dean Engineering. Please, Dr. Ruchir Gupta ji. जी नमस्ते. आज इस अब स्वतंत्रता संग्राम के पूर्व संध्या पर. हेलो, मेरी आवाज आ रही है आपको? हाँ जी सर, आ रही है, बिल्कुल आ रही है. वो मुझे लगता है विवेक सर की तरफ से कुछ कनेक्शन इश्यू है, आपकी क्लियर है. हाँ जी आ रही है सर, आ रही है. आज स्वतंत्रता संग्राम की पूर्व संध्या पर आप सबका जो प्रस्तुतिकरण हुआ वो वास्तव में बड़ा सराहनीय रहा. सर्वप्रथम इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि धर्मवीर जी और उनके साथ मैडम केया जी, इन सबका जो एक वक्तव्य रहा उसके लिए मैं उनको धन्यवाद भी देता हूँ. और इस तरह के कार्यक्रमों में आगे वो विज्ञान के लिए प्रेरणा देते रहेंगे, इसकी शुभकामनाएं भी देता हूँ. और इसी तरह से विज्ञान भारती के अध्यक्ष और पंचनद विज्ञान परिषद के अध्यक्ष और मंत्री, उन्होंने इस कार्यक्रम का आयोजन किया और मुझे इस कार्यक्रम में कुछ अपने विचार रखने का अवसर दिया, इसके लिए उनका धन्यवाद. हमारे देश के स्वतंत्रता के 75 वर्ष का ये समय है, यानी इस 15 अगस्त को 75वां वर्ष आरंभ होगा, फिर एक वर्ष तक यहाँ पूरे देश में अलग अलग तरह के कार्यक्रम मनाए जाएंगे और फिर अगले वर्ष इस सारे कार्यक्रमों के बारे में हम चर्चा करेंगे. तो ये एक सही समय है जब जो अब तक की बात हुई है इन 75 वर्षों में, उनको उस बात में कुछ ऐड करना है, कुछ जोड़ना है, उसके बारे में बात की जा सकती है. हमारे देश पर बहुत सारे आक्रमण हुए, मुगलों का आक्रमण हुआ और सबसे आखिरी आक्रमण, लेकिन अगर उस श्रृंखला में कोई था तो वो अंग्रेजों का आक्रमण था. उसके बाद के जो आक्रमण माने जा सकते हैं वो एकदम सीधे आक्रमण नहीं है, अलग अलग आक्रमण है. प्रत्यक्ष आक्रमण, डायरेक्ट इन्वेजन, ये अंग्रेजों का ही था. उससे पहले एक मुगलों का आक्रमण हुआ था और उसके बाद भी हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था थी उसमें बहुत नुकसान नहीं हुआ था, यानी 18-19% GDP उस समय भी था. लेकिन अंग्रेजों के मात्र 200 वर्ष के या 300 वर्ष के शासनकाल ने हमारे देश की अर्थव्यवस्था को बिल्कुल तोड़ दिया. और जब अंग्रेज गए तो उस समय हमारा देश 2-3% की GDP पर चल रहा था. इसका कारण क्या है, इसको अगर ठीक से देखने जाएंगे तो ये बात समझ में आती है कि इससे पहले वाले जो आक्रमणकारी थे उनके पास एक थैली थी, वो थैली लेके आए थे, उन्होंने जो भी थैली में भर सकते थे उसको भरा और चले गए. नहीं गए तो भी वो एक सामान्य तरीके से उन्होंने जिस तरह से देश को लूट सकते थे वो लूटा. अंग्रेजों के आक्रमण में एक विशेष बात ये थी, युद्ध तो उन्होंने शायद ही कुछ बहुत प्रमुख किए होंगे. अभी हमारे देश की उस समय जो जनसंख्या थी वो करीब 30 करोड़ के लगभग रही होगी, अंग्रेजों की पूरा देश जो था वो 2 करोड़ के लगभग की जनसंख्या. तो संख्या के आधार पर वो हमसे जीत भी नहीं सकते थे और उन्होंने वैसा प्रयास भी नहीं किया. सबसे पहला क्लाइव लायड का युद्ध, जिसको हम मानते हैं कि जो अंग्रेजों ने लड़ा वास्तव में वो नहीं लड़ा, छल से वो युद्ध उन्होंने जीता, वहां से उन्होंने शुरुआत की. और सामान्यता पूरे
समय में उन्होंने जो किया वो छल से या अन्य प्रकार से किया, लेकिन एक प्रमुख बात जो उनके आक्रमण में ध्यान में आती है कि वो विज्ञान को लेकर आए। विज्ञान कैसे? तो उस समय जैसे अभी भी बुलेट ट्रेन की अगर बात होती है तो बुलेट ट्रेन देखने का ही बहुत सारे लोगों को क्रेज है। तो उस समय जब वो आए और उन्होंने पहली बार ट्रेन लाई तो वो लोगों को कितना आकर्षित किया होगा, ये एक बात सोचने की है, इस बात पर ध्यान दिया जा सकता है। इसके अतिरिक्त 1767 में जब उनको कुछ बंगाल के कुछ हिस्से का कर वसूली का अधिकार मिला, टैक्स वसूलने का अधिकार मिला, उस समय उन्होंने क्लाइव ने एक संस्था की स्थापना की जिसको सर्वे ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। तो सर्वे ऑफ इंडिया का काम, अब तो पूरे देश में उनका राज भी नहीं था, सरकार का राज तो बिल्कुल भी नहीं था, जो भी था वो कंपनी का था और वो भी खाली कुछ हिस्से में टैक्स वसूलने का था। तो उन्होंने तब से योजनाबद्ध रीति से इन्हें प्लान वे ये काम शुरू किया कि पूरे देश में जो भी संसाधन है, जो भी रिसोर्सेज है, उनको समझा जाए और उसके आधार पर योजनाबद्ध तरीके से लूटा जाए। तो उन्होंने पहले सर्वे ऑफ इंडिया बनाया, सर्वे ऑफ इंडिया के बाद और भी कई सर्वे ऑर्गेनाइजेशंस बनाए, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ऐसे बहुत सारे सर्वे इंस्टीट्यूशंस की स्थापना की। सामान्यता जो उन्होंने स्थापना की वो इस देश को समझने के लिए की, यहाँ पे रिसर्च ऐसा उसके लिए की बहुत ऐसा नहीं। किसी भी देश में जब कोई दूसरा राज्य या दूसरी शक्ति आक्रमण करती है तो उसके सामान्यता दो इच्छाएं होती है, एक तो इस देश की जो संपत्ति है उसको लेके जाना और इस देश के लोगों के ऊपर अपनी श्रेष्ठता ये स्थापित करना। तो अंग्रेजों ने भी वो किया, उन्होंने ये बात हमेशा सिद्ध करने की कोशिश की कि आपको कुछ आता नहीं है, जो भी आप हैं उसको सबको सिखाने की जिम्मेदारी हमारी है, विज्ञान कैसे करना ये भी सिखाने की जिम्मेदारी हमारी है, कैसे रहना ये भी सिखाने की जिम्मेदारी हमारी है। तो ये एक नैरेटिव, ये एक विचार ही उन्होंने फैलाने की कोशिश की, इस विचार को सब सर्वदूर पूरे देश में चलाने की कोशिश की। सब वास्तव में था नहीं, हमारे देश की एक समृद्ध परंपरा रही है, हजारों साल का इतिहास रहा है, उनका इतिहास उसके सामने कहीं भी ठहरता नहीं। उसके प्रतिक्रिया में हमारे देश के वैज्ञानिकों ने विज्ञान में बहुत सारा काम किया। तो लेकिन अभी जब हम चर्चा करने जाते हैं तो स्वतंत्रता संग्राम में किसने भाग लिया, तो सामान्यतः अगर ये प्रश्न आता है तो हमारे मन में आता है कि गांधी जी ने लिया, भगत सिंह ने लिया, यानी जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे या जो रिवॉल्यूशनरी थे उन्होंने भाग लिया। हमारे ध्यान से ये बात छूट जाती है कि वैज्ञानिकों ने भी इसमें कुछ योगदान किया है, वैज्ञानिकों ने भी इसमें भाग लिया है। और वैज्ञानिकों ने कैसे लिया उसके कुछ उदाहरणों से हम देख सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जगदीश चंद्र बसु की, अभी थोड़ी देर पहले किसी ने शायद चर्चा भी की थी। जगदीश चंद्र बसु जब विदेश से पढ़कर यहाँ लौटे और उन्होंने विवेक जी, हेलो, हेलो, सर कैन यू कंफर्म इफ आई एम ऑडिबल? यस मैम। ओके, आई थिंक रुचिर, डॉक्टर रुचिर, वी कैन नॉट हियर यू। हेलो, सर आपकी तरफ से थोड़ा इको आ रहा है। ओके, नाउ इट इज ओके, बेटर। अमेरिका में रुचि सर का कनेक्शन टूट गया है या? हाँ जी शायद। तो रिजल्ट क्या प्रिपेयर हो चुका है मैम, एक बार कंफर्म करेंगे आप? नहीं सर, अभी मुझे 5 मिनट और चाहिए। अच्छा, 5 मिनट लगेंगे, तो जितना टाइम रिजल्ट डिक्लेरेशन में लगेगा तो मैं उससे पहले
अदर्शी को कहूंगा कि वो थोड़ा सा उस बात को बढ़ाएं, डॉक्टर राजपाल जी। हाँ जी, और सर मे बी अगर आरसी सर की ऑडियो में प्रॉब्लम थी, अगर वो हैं तो एक बार उनसे पूछ सकते हैं अगर उन्होंने कुछ ऐड करना। रिजल्ट प्रिपेयर कौन कर रहे हैं, आरसी सर कर रहे हैं? नहीं सर, सबने जो जजेस हैं उन्होंने मुझे स्कोर भेज दिए, मैं एक्चुअली सबका एवरेज ले रही हूँ। आरसी सर आपके है कनेक्शन बोलने लायक? हेलो मुझे, हाँ रुचि सर का फोन आया अभी कि उनका इंटरनेट कनेक्शन टूट गया है, तो प्रॉब्लम के कारण नहीं कर पाएंगे। तो मेरे ख्याल में अगर आरती सर कुछ टाइम के लिए कुछ बात करें तो। हेलो हाँ जी सर, आपकी आवाज आ रही है। आरती सिंह रविचंद्र सिंह ऑनरेरी यस सर। पहले तो 75वीं इंडिपेंडेंस डे की बधाई सारियां नूं, ते जे तरक्की या अचीवमेंट देख लिए इंडिया दी तो काफ़ी ने, उस तो पहले भी सी हुण भी ने, कई तो साढ़े सामने हैगियां ने, कई अजे अभी भी लभ रहे हैं। अज बच्चों ने काफ़ी मेहनत की और मेरा ख्याल कई गल्लां तो साडे लई भी नवीं सी जिहड़ियां उन्होंने दसियां ने, इस गल की उन्होंने वधाई। सानू थोड़ा सुचेत किया सारी साडी पुरानी हिस्ट्री बारे, पिछले 1.5 साल तो असी काफ़ी डिफिकल्ट लंघे हाँ और अजे भी थोड़ा चल रहा है करोना का, वो करके साडे डॉक्टर साहब का कनेक्शन भी टूट गया लगता है। डॉक्टर आरसी सिंह आवाज आ रही जी? हाँ जी सर आ रही है, उनका भी शायद कनेक्शन। मैं तक लगता कोई विद्यार्थियों ने कुछ कहना हो, इन्ना जो किसी ने गल करनी हो, कुछ समय भी इच्छा है ते जेड़े बच्चे जुड़े ने कुछ उन्होंने सुजेशन हो प्रोग्राम बारे, कुछ सुझाव हो कुछ होर अगे करने वास्ते जो जी। पिछले कुछ समय तो दोनों ही प्रॉब्लम आई ने साडे वास्ते, आर्थिक भी ते मानसिक, और आजादी पूर्ण आजादी वास्ते सानू दोनों जिहड़ियां ने कुरीतियां ते काबू पाउणा पएगा। बस इन्हां गल्लां नाल ही मैं तुहानू अज दे शुभ दिहाड़े की वधाई दिना, और जिहड़ा एफर्ट सारिआं ने रल मिल के लगाया है उहदी बड़ी शलाघा करदा, और आस करदा कि अगे तो भी इदां दे प्रोग्राम चलदे रहणगे, और जिहड़ियां थोड़ियां बहुतियां अज कमियां पेशियां इंटरनेट करके आईआं उह अगली वारी शायद ना होणगीआं। हो सकता है कि अज साडा नैट जिहड़ा ज़्यादा बिजी रखिया होवे, पंजाब दा सीएम साहब भी इधर उधर जा रहे हैं वो करके प्रॉब्लम आ रही हो, ये भी हो सकता, और ये दिन भी इदा का होंगे कि इस वेले जी इंटेलीजेंस का जोड़े इंटरनेट है वह बड़ा उन्होंने ज़्यादा चाहिए होंगे, तो हो सकता वो करके भी होगा स्लो चल रहा हो। सो मेरा ख्याल है कि बड़ी ईमानदारी असं अपना रिजल्ट तैयार किया, तो डॉक्टर बिंदिया होने तू वो सारा दस देंगे। थैंक यू वेरी मच।
ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੇ ਕੁਛ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ Hello, good morning to everyone. Hanji, hanji, boliye, very good. Sir, when will be the next competition? Next bhi karenge, abhi to it is a start. Ye pura saal program chalne wale hain, hai na? Okay, sir. Thank you so much. Main thoda change bhi karte rahenge na. To jaise ye shuru mein humne ye socha bhi jiska asset competition ke hisab se karenge, fir ho sakta hai koi aur bhi जैसे क्विज हो सकता है या कुछ विज्ञान मेला हो सकता है, ठीक है ना? तो आप जैसे जो थीम है इस मतलब आजादी का महोत्सव का, जैसे वो रुचि सर भी बता रहे थे, मैंने भी बात की आपसे, जो इंडियन साइंटिस्ट कंट्रीब्यूशन स्पेशली इन टर्म्स ऑफ इंडिपेंडेंस ना, तो वो भी उसको ज्यादा ढूंढने की कोशिश करो। अब तो आप लोग तो इस दुनिया में है भी, इंटरनेट आपके पास है, रिसोर्सेज आपके पास है, इंफॉर्मेशन आपके पास है। जैसे हो सकता है नेक्स्ट पीपीटी बेस्ड बनाए, अभी आपने वर्बल बोला है, ठीक है ना, तो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आप बना लो, वो आपकी हमेशा के लिए यूज हो जाएगी, ठीक है ना? तो ऐसे सोर्सेज ढूंढो, ऐसी बुक्स ढूंढो। और कुछ नाम तो हमारे पंजाब के सामने आए गए हैं, रुचि राम सानी का नाम आया है, ठीक है, और ना जीएस खुश है, और भी वैज्ञानिक हैं पंजाब के, तो उसको ज्यादा कंसंट्रेट कर सकते हैं हम, ठीक है। और अभी ये जो उनका गुजराल जी का आया था, वो भी मुझे ध्यान में नहीं था, वो भी बड़ा अच्छा एस्पेक्ट है, क्योंकि साइंस सिटी गुजराल उनके नाम से बनी है। तो ऐसे और भी मॉडर्न वैज्ञानिक है, पुराने हैं, और इसी भी जैसे हमने जितने मैंने सुने हैं, तो जैसे उससे पहले भी ऋषि मुनि जो इस पंजाब की धरती में हुए हैं, और जो मुझे बहुत अच्छा लगा जब ये अपनी मेहरगढ़ वाली बात भी आई, जो मेहरगढ़ और जो ये सभ्यता है अपनी, जिसको सिंधु घाटी की सभ्यता बोलते हैं, ये पंजाब में है सारा इशू, ये आपको ध्यान में होगा कि वो पंजाब वाला इशू सारा हम उसको कवर कर सकते हैं, ठीक है जी। और बच्चे कुछ बोलना चाहिए विवेक जी? जो बच्चों ने पार्टिसिपेंट किया है वो बहुत अच्छा किया है। मेरा सब बच्चों से और बाकी साइंस प्रोब की टीम से भी सबसे ये कहना है कि अगर आप विज्ञान भारती के जो अमृत महोत्सव में प्रोग्राम होने वाले हैं उसके लिए उनसे जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना नंबर चैट बॉक्स में दिया ही है, इट इज 9815272762। तो आप अगर मुझे मैसेज करेंगे तो मैं आपको प्रोग्राम्स वाले ग्रुप में डाल दूंगा जिसमें आप टाइम बाय टाइम इंटीमेट होते रहेंगे। तो मेरे ख्याल में अब रिजल्ट जो है वो प्रिपेयर हो चुका होगा। अगर कोई और बच्चा कुछ कहना चाहता हो तो प्लीज C1, C2, C3, C4, C5, C6 में कोई कुछ कहना चाहता है? किरण, सानिया, अक्षिता, रेखा, बेटा कुछ आप कहना चाहते हैं? आज का प्रोग्राम कैसा लगा आपको? हेलो, हाँ जी विवेक जी, रिजल्ट रेडी है जी? ओके मैम, थैंक यू बच्चों, थैंक। ओके कॉलेज लेवल फर्स्ट, वहां से मैं बताना चाहूंगी। कोड C3 रैंक 1, C3 सानिया मुंगा फर्स्ट, C5 रेखा सेकंड, एंड C4 अक्षिता थर्ड।
कंग्रेचुलेशन सानिया रेखा एंड अक्षिता फ्रॉम स्कूल. हमारे जो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों प्राइजेज है वो होली हार्ट प्रेसिडेंसी के हैं. एक्चुअली वहाँ की एंट्रीज भी हमें काफी आई थी और जो शॉर्टलिस्ट हुए हैं बच्चे आई थिंक 10 में से 5 बच्चे होली हार्ट के ही थे और हमारे फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों होली हार्ट के स्टूडेंट्स हैं. थर्ड प्राइज है मनरीत कौर कोड S8. थर्ड प्राइज इज मनरीत कौर कोड S8. सेकंड प्राइज इज मन्नत प्रीत कौर S7. थर्ड प्राइज इज मन्नत प्रीत कौर. थर्ड प्राइज इज मन्नत प्रीत कौर S7. सेकेंड प्राइज इज मनरीत कौर S8. एंड फर्स्ट प्राइज इज रिधिमा खोसला S10. सो आई रिपीट, फर्स्ट प्राइज इज रिधिमा खोसला, सेकेंड इज मनरीत कौर एंड थर्ड इज मन्नत प्रीत कौर. सो कंग्रेचुलेशन रिधिमा, मनरीत एंड मन्नत प्रीत. थैंक यू मैम, थैंक्स अ लॉट. मैं एक बार से फिर बताना चाहूंगा कि जो हमारी प्राइज मनी है वो पहले था कि हम एक ही सेक्शन में देने वाले थे, लेकिन अब वो शेयर होगी स्कूल और कॉलेज के पार्टिसिपेंट्स में. तो जो पहला प्राइज था हमारा 3,000 रुपीज का था और सेकंड प्राइज जो हमारा था मैम कितने का था सर? फर्स्ट 3,000, सेकंड 2,000, थर्ड 1,000, पर अब शेयर. अब वो दोनों प्राइज जो है वो स्कूल और कॉलेजेस में, क्योंकि स्कूल पार्टिसिपेंट ज्यादा थे तो इसलिए वो शेयरिंग होगी उन दोनों प्राइजेस की. फर्स्ट प्राइज जो है वो सोनिया और रिधिमा में जाएगा और सेकंड प्राइज मेगा और मंदीप में जाएगा और थर्ड प्राइज अक्षिता और मन्नत में जाएगा. तो कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल ऑफ यू. तो अब मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने एड्रेस जो है वो कॉन्टेक्ट नंबर एड्रेस जिन्हें फर्स्ट सेकंड थर्ड मिला है वो ग्रुप में भेज दे हमें ऐसे वाले में. तो अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्रोफेसर. हाँ जी. और सर एक और है, जो शॉर्ट लिस्टेड पार्टिसिपेंट्स थे उन सबको हम सर्टिफिकेट्स देंगे 15 के 15 और साथ में जो आर्टिकल्स ठीक से और थोड़ा सा पॉलिश कर लें अगर बच्चे, तो हमारा जो साइंस कम्युनिकेशन जर्नल है इनर्शिया, वी विल गिव देम अपॉर्चुनिटी टू गेट देयर आर्टिकल्स पब्लिश्ड देयर. सो आई विल शेयर दीज डिटेल्स इन द ग्रुप. आई रिक्वेस्ट एवरीवन हु हैव जॉइंड दैट एसए ग्रुप, प्लीज डू नॉट लीव इट येट. You still have an opportunity to get your articles published there. Okay, Vivek ji, please go ahead. मैम मुझे ये लगता है कि हम ई सर्टिफिकेट देने वाले हैं या हार्ड बाउंड सर्टिफिकेट. अगर ई सर्टिफिकेट देने वाले हैं तो हमें सभी पार्टिसिपेंट्स को अगर दे सकते हैं तो साइंस रॉक्स इसके बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि सबने ही अपनी तरफ से नए इशू पे लिखा तो है ही. सर वो अनम्यूट कर सकते हैं, ही इज पोस्ट सो ही कैन अनम्यूट हिमसेल्फ. बस वो राकेश यादव से मेरे फोन पे बात होगी, वो एक मिनट में स्टार्ट करें. हाँ जी, नमस्कार जी सभी को. खासतौर पे आज के मेहमान डॉक्टर धर्मवीर जी,
आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि धर्मवीर जी, मैडम प्रोफेसर काया धर्मवीर जी, डॉक्टर रुचिर गुप्ता जी, डॉक्टर आदर्श पिक जी, प्रोफेसर आर सी सिंह जी, डॉक्टर विवेक तलवार और आज के कार्यक्रम के संचालिका डॉक्टर बिंदिया अरोड़ा जी। आज का जो कार्यक्रम है आज का जो मेरी आवाज आ रही है जी ना सबको? जी सर आ रही है। आ रही है सर, आ रही है। कई बार ऐसा लगता है कि जब आप स्क्रीन पे बोल रहे होते हो तो उसमें सामने से आवाज नहीं आती, तो ऐसा लगता है जैसे शायद कोई मेरे को सुन पा रहा है या नहीं। चलिए, तो मैं आप सभी गणमान्य व्यक्तियों का और खास तौर पे जो हमारे साथ आज स्टूडेंट्स जुड़े हुए थे जिन्होंने कि बहुत अच्छी अच्छी बातें भारतीय विज्ञान के बारे में की, बिल्कुल जैसे डॉक्टर दशपाल जी ने बताया भी हमारा विज्ञान भी उतना ही उन्नत था जितना कि तो कई चीजें ऐसी हैं जो हमारे विज्ञान की जो के अंग्रेज लोग जब भारत में आए तो यहाँ से उठा के ले गए, उस पे अपनी मोहर लगाई और फिर किया, और उसके बारे में हम सबको पता होना चाहिए। कई बार ऐसा लगता है कि हम जब भी बात करते हैं विज्ञान की तो असि सीधे यही कहने हैं नहीं जी अंग्रेजी इंग्लिश च कहीं वो विज्ञान है नहीं तो और कुछ नहीं, पर ऐसा नहीं है। विज्ञान की कोई भाषा नहीं होती, विज्ञान तो विज्ञान है। हमारी दिनचर्या में, रोज की दिनचर्या में भी जो हम काम करते हैं विज्ञान सभी इसमें जुड़ा हुआ है, चाहे वो विज्ञान है, चाहे वो मैथमेटिक्स है, चाहे वो अपनी भाषा है, हर चीज में विज्ञान है। हम कुछ भी करते हैं उसमें हर चीज में विज्ञान है। तो मैं आज यहाँ पर आए सभी गणमान्य व्यक्तियों का धन्यवाद करता हूँ और अपने स्टूडेंट्स का और जितने लोग हमारे साथ जुड़े उनका भी धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इस कार्यक्रम में अपना उत्साह दिखाया, भाग लिया और साथ ही साथ आज़ादी के एक इस महा अमृत महोत्सव में हमारे साथ सहयोग किया और साथ ही साथ भाग लिया। सभी का धन्यवाद। जय हिंद। धन्यवाद जी। बिंदिया जी आप जी, थैंक यू सर। अच्छा विवेक सर, मैं कल उनके नेट में थोड़ा प्रॉब्लम है, इशू है। थैंक यू सर। और मैं एक बार फाइनली रिक्वेस्ट करना चाहूंगी जितने पार्टिसिपेंट्स अपना वीडियो ऑन कर सकते हैं, अगर वो अपना वीडियो ऑन कर लें तो हम एक फोटोग्राफ लेना चाहते हैं। So, if I request all the participants, जो हमारे साथ एंड तक जुड़े रहे हैं, प्लीज एक फोटोग्राफ के लिए अपनी वीडियोज ऑन कर लें। सब ग्रुप फोटोग्राफ भी वर्चुअली, ये समय आ गया कि ग्रुप फोटोग्राफ भी वर्चुअली ली जा रही है। सो एवरीवन एल्स, गायत्री, समरीत, सहर, प्रिया, प्रथम, चरण, खुशी, किरण, इफ यू कैन प्लीज स्विच ऑन योर वीडियोस। थैंक यू एवरीवन। सानिया का बेटा है, बेटी साथ में है, ये द यंगेस्ट साइंटिस्ट हु ज्वाइंड दिस प्रोग्राम। ठीक है जी, दैट्स ग्रेट, दिस इज द रियल साइंस, यही साइंस की स्पिरिट है। ओके थैंक यू सर। ठीक है, पिक्चर वाह, खुश हो रहा है।